সারা দুনিয়ায় দিনের বার্তা করতে প্রচার ও প্রসার, কুরআন হাদিসের আলোকে শোনো বয়ান ভাই আমার। সাল্লাল্লাহু আলাইকা ইয়া রাসূলাল্লাহ। وسلم عليك يا حبيب الله। মনে রয়েছে, মুখস্থ রয়েছে, আমার সাথে মিলেমিশে পড়ুন। সাল্লাল্লাহু আলাইকা ইয়া রাসূলাল্লাহ, وسلم عليك يا হবিব আল্লাহ। এক মে ক্যা, এক মে ক্যা, মেরে ইসিয়া কি হকীকত কিতনি, মুঝসে সো লাখ কো কাফি হ্যায় ইশারা তেরা, মুঝসে সো লাখ কো কাফি হ্যায় আকা ইশারা তেরা। পড়ুন সাল্লাল্লাহু আলাইকা ইয়া রাসূলাল্লাহ, ওয়া সাল্লাম আলাইকা ইয়া হাবিব আল্লাহ। আল্লাহু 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 আল্লাহু। হাসবি রাব্বি জাল্লাল্লাহ, মা ফি কলবি গায়রুল্লাহ। হাসবি রাব্বি জাল্লাল্লাহ, মা ফি কলবি গায়রুল্লাহ। নূর মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহ, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ। নূর মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহ, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ। লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ। ও গো মাওলা মাওলা মাওলা, আল্লাহু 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 আল্লাহু। মে হু বন্দা ও মাওলা, কৌন হ্যায় আপনা উসকে সিওয়া। উসকে সিওয়া মে হু উসকা, ও হ্যায় মেরা জিসনে বানায়া অর পালা। মে হু উসকা, ও হ্যায় মেরা জিসনে বানায়া অর পালা। কহো লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ। বলো লা ইলাহা লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ, মেরে মাওলা মাওলা
अल्लाह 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 ओ गो अल्लाह दया करो नसीब करो मदीना बोलो ओ गो अल्लाह दया करो नसीब करो मदीना नूर नबी के ना देखाया कबरे तेरियो ना नूर नबी के ना देखाया कबरे तेरियो ना ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह बोल ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह हुग मौला मौला Allahu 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 La maujuda illallah La mashhuda illallah La maujuda illallah La maqsuda illallah La maabuda illallah La ilaha illallah La maabuda illallah La ilaha illallah Walu la ilaha illallah La ilaha illallah Hak la ilaha illallah La ilaha illallah Ugum alam Mada Allahu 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 la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam कर लगिया कांदो रे मन कर लगिया बांदो कर लगिया कांदो रे मन कर लगिया बांदो कर लगिया कांदो रे मन कर लगिया बांदो क्यों तो तुम्हारा पुन हबे ना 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 क्यों तो तुम्हारा पुन हबे ना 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 जीजन हबे आपनार से तो मदीना बोलो जीजन हबे आपनार से तो मदीना ए दुनियार अपन जना आज के आछे कल के ना ए दुनियार अपन जना आज के आछे कल के ना दयाल नबी मायार नबी आपन सदाय आपन सदाय ए दुनियार अपन जना आज के आछे कल के ना दयाल नबी मायार अपनो शादाय एमोने अपना
আপনার শীত মদিনা বলো জীজন হবে শীত মদিনা বলো জীজন হবে আপনার শীত মদিনা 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 কবর হাশর কুলসিরাতে কোনো আপন পাবে না কবর হাশর কুলসিরাতে কোনো আপন পাবে না কবর হাশর কুলসিরাতে কোনো আপন পাবে না যে জন পাবে সে জন হবে সাগে মদিনা সাগে উম্মতের কষ্ট নবী উম্মতের কষ্ট নবী সইতে পারে না যে জন হবে আপনার শীত মদিনা যে জন হবে আপনার শীত মদিনা যে জন হবে আপনার শীত মদিনা নিজের জন্য দয়াল নবী একটু কাঁদেন না নিজের জন্য দয়াল নবী একটু কাঁদেন নয় সারা জীবন কে দিয়েছে উম্মতের মায়ায় উম্মতের মায়ায় নিজের জন্য দয়াল নবী একটু কাঁদেন নয় সারা জীবন কে দিয়েছে সোনার মদিনায় যে জন হবে আপনার শীত মদিনা বলো যে জন হবে আপনার শীত মদিনা কার লাগিয়া কান্দরে মন কার লাগিয়া বান্দ কার লাগিয়া কান্দরে মন কার লাগিয়া বান্দ কেউ তো তোমার আপন হবে না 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 কেউ তো তোমার আপন হবে না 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 যে জন হবে আপনার শীত মদিনা যে জন হবে আপনার শীত মদিনা সাল্লু আলা হাবিব হাবিব সাল্লাল্লাহু তাআলা আলা মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু তাআলা الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد المرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم সবাই মুহাববতের সাথে পাঠ করুন الصلاه والسلام عليك يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك واصحابك يا نور الله মুসলমানের নিয়ত তার আমলের চেয়ে উত্তম আসুন আমরা নিয়ত করি আল্লাহ তাআলার সন্তুষ্টির জন্য সংক্ষিপ্ত বয়ান মনোযোগ সহকারে শ্রবণ করব এবং ইনশাআল্লাহ তাআলা আমরা বড়ই সৌভাগ্যবান আজকে আমাদের মজলিসের মধ্যে মারকাজি মজলিসের সুরা নিগরান হাজী ইমরান আত্তারি তশরিফ নিয়ে আসবেন আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিনের অসংখ্য দয়া মেহরবানি যে আল্লাহ তাআলা আমাদেরকে সরকার দু আলম হুজুর পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের উম্মত বানিয়েছেন আমরা খুশি কিনা তো যেই কাজ করি না কেন আমরা ওই কাজটা আল্লাহ তাআলার সন্তুষ্টি অর্জনের নিয়তে করা চাই কেউ না কেউ আমাদেরকে দাওয়াত দিয়েছেন কেউ মাদনী চ্যানেলের মাধ্যমে কিংবা দাওয়াত ইসলামের পেজ থেকে দেখতে পাচ্ছে কিন্তু আল্লাহ তাআলার সন্তুষ্টির জন্য যদি আমরা বসি কিংবা শুনি আমল করার নিয়ত করি তো ইনশা আল্লাহ তাআলা আল্লাহ পাক আমাদেরকে সওয়াব দান করবেন তো এলমে দিন আল্লাহ তাআলার সন্তুষ্টির জন্য শুনবো কারণ এলমে দিনের মজলিসে বসাটাও অনেক বড় সওয়াবের কাজ রয়েছে যেমন আমরা হাজার রোগীকে দেখতে যাওয়া হাজার রাকাত নফল নামাজ আদায় করা
হাজার জানাজার নামাজের মধ্যে অংশগ্রহণ করা সবার পক্ষে পসিবল হয়ে ওঠে না, কিন্তু এলমে দিনের মজলিসে যদি আমরা সামান্য সময় বসি তো আল্লাহ তাআলা ওই ধরনের সওয়াব আমাদেরকে দান করবেন। তা আল্লাহ তাআলা দরবারে আমিও নিয়ত করছি যে আল্লাহ তাআলা সন্তুষ্টির জন্য সংক্ষিপ্ত বয়ান করার চেষ্টা করব। নূরানি নবী রাসূল আরবি হুজুরে পাক সাল্লাল্লাহু তাআলা আলাইহি ওয়াসাল্লামের উপর দরুদ শরীফ পাঠ করার এত বেশি ফজিলত রয়েছে যে কিতাবের মধ্যে আসছে। আল্লাহর হাবিব রাসূল পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ইরশাদ ফরমান, যে ব্যক্তি আমার উপর একবার দরুদ শরীফ পাঠ করবে আল্লাহ তাআলা তার উপর 10টি রহমত অবতীর্ণ করবেন, তার 10টি গুনাহ ক্ষমা করে দিবেন এবং তার 10টি মর্যাদা বাড়িয়ে দিবেন। দেখুন আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন কত বড় দয়া যে আল্লাহ তাআলা আল্লাহ তাআলার পিয়ারা মাহবুব সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামকে আমাদের নবী হিসেবে দুনিয়াতে পাঠিয়েছেন, সাইয়্যিদুল মুরসালিন, সমস্ত নবীদের নবী। আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন এমন নবীকে পাঠিয়েছেন যে নবীর উপর একবার দরুদ পড়ব তো আল্লাহ তাআলা আমাদেরকে কয়টা রহমত দান করবেন? 10টা রহমত। গুনাহ হয়ে যায়, গুনাহ যদি আমরা চাই যে আল্লাহ আমাকে মাফ করুক তো দরুদ শরীফ অবশ্যই পড়তে হবে। যদি একবার পাঠ করার মাধ্যমে 10টা গুনাহ ক্ষমা করিয়ে নেওয়া যায় তো কতবার দরুদ শরীফ পড়া আমাদের উচিত? আর দুনিয়াতে দুনিয়ার শুধু পদমর্যাদার জন্য মানুষ কতই না লড়াই করে, তোমার থেকে আমি আগে, এর থেকে এ আগে, কার থেকে কে আগে যাবে পদমর্যাদার দিকে। মানুষ দুনিয়ার মধ্যে ইলেকশন করে, একে অপরের সাথে দাঙ্গা হাঙ্গামার মধ্যে লিপ্ত হয়ে যায় কার থেকে কে উপরে থাকবে শুধু এই কারণে। অথচ আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা যার মর্যাদাকে বৃদ্ধি করবে, তো আল্লাহ তাআলা ভালো জানেন আল্লাহ তাআলা কিভাবে কেমনে আল্লাহর হাবিব সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের উপর দরুদ পাঠ করার মাধ্যমে আমাদেরকে মর্যাদা বাড়িয়ে দিবে। তো দেরি না করে নিয়ত করি আমরা আল্লাহর হাবিব সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের উপর অধিক হারে আমরা দরুদ শরীফ পাঠ করব। কারণ নবী পাক আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালাম ফরমান, যারা চায় যে নবী পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের সুপারিশ পাবে, কারা পাবে? কে না চায় হুজুর পাক আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালামের নৈকট্য হাসিল করার জন্য? যদি নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের নৈকট্য হাসিল করতে চায় আমাদের উচিত হবে আল্লাহর হাবিব আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালামের উপর দরুদ পাঠ করা। আমরা বিভিন্ন ফাংশনের মধ্যে, বিবাহ অনুষ্ঠান, আকিকা অনুষ্ঠান, বিভিন্ন ফ্যামিলি প্রোগ্রামের মধ্যে আমরা অংশগ্রহণ করে থাকি, জানি না আমাদের অবস্থা কিভাবে কাটে যায়। এক একজন হেলায় দুলায় এদিক সেদিক বেড়ানোতে ব্যস্ততার মধ্যে যদি আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন এর পিয়ারা মাহবুব আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালামের উপর আমার জবানকে যদি আমি দরুদে পাক পাঠ করার মাধ্যমে ব্যয় করতাম তো এটা আমার জন্য উপকার হতো। আমি দাওয়াতে যাচ্ছেন, আপনি যান আমিও যাই, তো গাড়িতে চলতে চলতে নবীর উপর দরুদ পাঠ পড়তে পারি, হাঁটতে হাঁটতে নবী পাক আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালামের উপর দরুদ শরীফ পাঠ করতে পারি, সেটা আমাদের জন্য রহমত এবং মাগফিরাতের একটা মাধ্যম হয়ে যাবে। তো নিয়ত করি ইনশাআল্লাহ তাআলা আল্লাহ পাক যতদিন হায়াতে রাখছে আমরা নবী পাক আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালামের উপর দরুদ শরীফ পাঠ করব ইনশাআল্লাহ তাআলা। সাল্লু আলাল হাবিব সাল্লাল্লাহু তাআলা আলা মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু তাআলা আলাইহি ওয়াসাল্লাম। আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিনের পিয়ারা মাহবুব আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালাম এর শান ও আসমত এত বেশি রয়েছে, আল্লাহর হাবিব আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালামের শান ও আসমত তো অনেক ঊর্ধ্বে। মূসা আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালাম তাওরাতের মধ্যে যে আসছে, মূসা আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালামের অনেক ঘটনা, আল্লাহর হাবিব আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালামের উম্মতের বিশেষত্ব কি রয়েছে, হুজুর পাক আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালাম এর উম্মত আমরা যারা রয়েছি, বলা হচ্ছে হুজুর আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালামের উম্মত এত শানওয়ালা, হুজুর পাক আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালামের উম্মতের যারা আলিম তারা এত বেশি শানওয়ালা, অর্থাৎ অন্যান্য নবীর উম্মতের তুলনায় হুজুর পাক আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালামের যারা উম্মত রয়েছে এদের শান বেশি রয়েছে, এদের মর্যাদা বৃদ্ধি রয়েছে। এমন ভাবে আসছে উম্মতের বিশেষত্ব রেওয়ায়েতের মধ্যে আসছে, হযরতে মূসা আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালাম বর্ণনা করতে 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 আল্লাহ রাব্বুল আলামিনের দরবারে হুজুর পাক আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালামের উম্মত হওয়ার জন্য আরজি পেশ করেছে।
স্বয়ং আল্লাহ তাআলার নবী মূসা আলাইহিস সালাম, যিনি আল্লাহ তাআলার সাথে কালাম করত, আল্লাহ তাআলার সাথে কথোপকথন করার জন্য আল্লাহ তাআলা সুযোগ দিয়েছে, আমরা চাই নাই, আল্লাহ রাব্বুল আলামিন দয়া করেছেন, মেহরবানি করেছেন, আমাদেরকে সাইয়্যিদুল মুরসালিনের উম্মত বানিয়ে দিয়েছেন। আমরা সৌভাগ্যবান কিনা? নিঃসন্দেহে সৌভাগ্যবান, আমরা নিঃসন্দেহে সৌভাগ্যবান। আমরা নিজের বিল্ডিংটা করার জন্য আল্লাহ দরবারে দোয়া করি, ব্যবসার তরক্কির জন্য দোয়া করি, সন্তানের জন্য দোয়া করি, মা বাবার জন্য দোয়া করি, দুনিয়ার উন্নতির জন্য দোয়া করি, অথচ এত বড় নিয়ামত যেটা না চাইতে পেয়েছি সেটা হচ্ছে সাইয়্যিদুল মুরসালিন রাহমাতুল্লিল আলামিন হুজুর পাক আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালামের আমরা উম্মত হয়েছি। এত সৌভাগ্যের বিষয়, এত মর্যাদার বিষয়। এখন আমি আপনি হুজুর পাক আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালামের উম্মত হয়েছি। এখন এই হুজুর আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালামের উম্মত হওয়ার পর হুজুর পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম আমাদের মুক্তির জন্য, আমাদের মুক্তির সনদ নিয়ে, বিশ্ব মানবতার মুক্তির জন্য, আমরা যাতে আখিরাতে পরকালের মধ্যে আমরা কামিয়াব হতে পারি, আল্লাহ রাব্বুল আলামিনের দেখানো পথ আমাদেরকে দেখিয়েছে, দেখিয়েছে কিনা, আমরা কি সেই মোতাবেক চলছি কিনা? যদি আমরা চলতে পারি তো ইনশাআল্লাহ তাআলা আমাদের কামিয়াবি খুব ইজিলি হয়ে যাবে। আপনাদেরকে একটা মিসাল দিই, হযরতে সাইয়্যিদনা ইসলামের তৃতীয় খলিফা উসমান যুন্নুরাইন রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু অনেক বড় মর্তাবাওয়ালা সাহাবি ছিলেন। হ্যাঁ, হুজুর পাক আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালামের দু শাহজাদীকে বিবাহ বন্ধনে আবদ্ধ হওয়ার ইনি সৌভাগ্য অর্জন করেন। যুন্নুরাইন বলা হয়, দুই নূরের অধিকারী। একবার ইনি ওযু করছিলেন, ওযু করতে করতে একজন আসলো, তার দিকে দেখে মুসকে হাসলো, জিজ্ঞাসা করলো, আপনি মুসকে হাসলেন কেন? তুমি কি জানো আমি কেন হাসলাম? তুমি কি জানো আমি কেন হাসলাম? বললো, আমি জানি না। তো বললো, এই জায়গার মধ্যে সরকারে দুয়ালাম হুজুর পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম একবার তশরিফ রেখেছিলেন এবং ওযু করছিলেন। ওযু করতে করতে হুজুর পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম মুসকে হাসছিলেন। তারপর নিজে নিজে প্রশ্ন করলেন যে তোমরা কি জানো আমি কেন হাসছি? তো হুজুর পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের আদাকে আদায় করার জন্য হুজুর পাক আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালাম এই স্থানের মধ্যে ওযু করেছিলেন, মুসকে হেসেছিলেন, মুসকি হাসার সাথে সাথে এটাও প্রশ্ন করেছিল যে তোমরা কি জানো আমি কেন হাসছি? যে জিনিসটা হুজুর পাক আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালাম করেছে হযরত উসমান যুন্নুরাইন রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু একই কাজটি করে হুজুর পাক আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালামের সুন্নতি মুবারাকাকে আদায় করেছেন। তাহলে মহাব্বতটা কেমন? নবী আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালামের প্রেম, ভালোবাসা, ভক্তি কোন মাত্রায় থাকলে, কি পর্যায়ে থাকলে তারা হুজুর পাক আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালামের অনুসরণের ক্ষেত্রে, আনুগত্য করার ক্ষেত্রে সবকিছু বিসর্জন দিতে পারে। আজকে আমরাও আসি, আমরাও খাবার খাই, আমরাও চলি, আমরাও বেড়াই, আমরাও আত্মীয়তার বন্ধনে আবদ্ধ হই, আমরাও তো অনেক কাজ করি, কিন্তু জানি না আমরা যে কাজকর্ম করি এই সব কাজ আল্লাহ তার রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের দেখানো পথে আছে কিনা। আচ্ছা, আমরা এখানে বসলাম, হুজুর পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামও যখন মজলিসের মধ্যে বসতেন, সবাইকে নিয়ে বসতেন, তখন হুজুর পাক আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালামের মজলিসের মধ্যে যখন কোনো ব্যক্তি তশরিফ নিয়ে আসতেন, আসতেন ওখানে নবী আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালামের বৈঠকের মধ্যে, মজলিসের মধ্যে আসতো, হুজুর পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম কোন স্টাইল ব্যবহার করত, ওখানে হুজুর পাক আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালামের রিয়াকশনটা কেমন ছিল, অবস্থা কেমন ছিল, আমরা অনেকেই জানি না। নবী পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের আদাকে যদি আমরা আদায় করতে পারি, হুজুর পাক আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালামের যে সুন্নতে মুবারাকা আমাদের জন্য রেখে গিয়েছে সেটা যদি আমরা অ্যাকসেপ্ট করে, অ্যাকসেপ্ট আমরা করি, আমরা তো মানি, মানার সাথে সাথে যদি আমরা আমলে বাস্তবায়ন করতে পারি, তাহলে ইনশাআল্লাহ আমাদের দুনিয়া এবং আখিরাতের মধ্যে কামিয়াবি হবে। তো কে কে চাই যে হুজুর পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের আদাকে আদা করে আমরা কামিয়াবি হব? আমরা সবাই আশিকের রাসূল দাবিদার করি, হুজুর পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের মহাব্বতের দাবিদার করি, কিন্তু আমরা কি জানি হুজুর পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম যখন হাসতেন
তখন কিভাবে হাসতেন অনেকে আমরা জানি না। দেখেন যখন মুসলমানের সাথে সাক্ষাৎ হয় তখন সুন্নাত হচ্ছে সালাম বিনিময় করা। কি করা? সালাম বিনিময় করা। আমরা অনেক সময় হাই হ্যালো ভাই কেমন আছো অনেক কিছু আমরা কথাবার্তা আমাদের জবান দিয়ে বের করি, কিন্তু হুজুরে পাক আলাইহিস্সালাত ওয়া সালামের সুন্নতে মুবারাকা হচ্ছে মুসলমানকে দেখলে কি করা? সালাম দেওয়া। অনেকেই বলে যে আমি তো মুরব্বী রয়েছে আমাকে সালাম দিবে, আমি পাগড়ি পরিধান করেছি আমাকে সালাম দিবে। বরঞ্চ এমনটা নয়, কিতাবের মধ্যে রয়েছে নবী পাক আলাইহিস্সালাত ওয়া সালাম সালামকে এত বেশি প্রসার করেছেন যে হুজুরে পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লামকে যে কেউ চাইলে সালাম দিতে পারত না, বরঞ্চ নবী পাক আলাইহিস্সালাত ওয়া সালাম প্রথমে সালাম দিয়ে দিত, অর্থাৎ পরবর্তীতে সালাম দিতে পারত, কিন্তু সালাম দেওয়ার ক্ষেত্রে অগ্রসর অগ্রগামী হুজুরে পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম ছিলেন। সে সালাম আমরা আজকে আমাদের থেকে কেমন জানি চলে গেছে। অথচ নবী পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লামের হাদিসে মুবারাকার মধ্যে আসছে যার সারাংশ এরকম, তোমরা এক আল্লাহর ইবাদত করো, এক আল্লাহর ইবাদত করো, সালামকে প্রসার করো, মানুষকে আহার করো। আল্লাহর ইবাদত করো, সালামকে প্রসার করো, মানুষকে আহার করো, মানুষকে খাওয়াও, নিরাপত্তার সহিত জান্নাতে যাবে। তো নবী পাক আলাইহিস্সালাম আল্লাহ পাকের ইবাদত করার সাথে সাথে মানুষকে সালাম করার জন্য বলেছেন। মুসলমান মুসলমানদের মধ্যে ভ্রাতৃত্বের বন্ধনে আবদ্ধ হওয়ার জন্য, মোহাব্বত ভালোবাসা বৃদ্ধি করার জন্য যে বিষয়টা প্রথমে কাজ করে সেটা হচ্ছে কি? সালাম। সেটা কি? সালাম। তো আজকে থেকে কে কে নিয়ত করে আমরা সালাম আদায় করব, আমরা সালাম বিনিময় করব, কি বলেন? করবো ইনশাআল্লাহ। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু, সালাম বিনিময় করব। এতে কি হবে? পরস্পরের মধ্যে মোহাব্বত ভালোবাসা বৃদ্ধি পাবে। আরেকটা জিনিস খেয়াল করুন, হুজুর পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের এই জিনিসটা ছিল আমলের মধ্যে যে হুজুর পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম মুস্কে হাসতেন। কি হাসতেন? মুস্কে হাসা। যেমন কোনো ব্যক্তিকে আপনি দেখলেন আপনার সামনে চলে আসলো, আমি যদি মুখ ভার করে রাখি, মুটের মধ্যে থাকি, তাহলে সে কি আমাকে আন্তরিকতা বাড়বে নাকি আমার থেকে বর্জন হবে? স্বাভাবিকভাবে বর্জন হবে। যদি আপনার আত্মীয় হয় তো আপনার থেকে বলবে এ তো মোটই ভালো না। অথচ নবী পাক আলাইহিস্সালাত ওয়া সালাম নুরানি জবান মুবারাকে মুস্কে হাসিটা জারি রাখতো। শিফা শরীফের মধ্যে রয়েছে নবী পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম যখন মুস্কে হাসতেন হুজুরে পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের নুরানি দাঁত মুবারাকে ফাঁক ছিল, গ্যাপ ছিল এখানে। তো সাহাবায়ে কেরাম দেখেছেন যে নবী পাক আলাইহিস্সালাত ওয়া সালামের ফাঁক অর্থাৎ দাঁত মুবারকের ফাঁক দিয়ে নূর বিচ্ছুরিত হতো, এত বেশি নুরানি। আবার অনেকে হা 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 করে হাসে, এটা কিন্তু শয়তানের পক্ষ থেকে, আর মুস্কি হাসি আল্লাহ তাআলার পক্ষ থেকে। আমি যেটা বলছিলাম, আমরা উম্মত কার? সৈয়দুল মুরসালিন রহমতুল্লিল আলমিন হুজুর পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের। আমাদের পরিচয় আমরা মুসলমান, আমরা ইমানদার, আমরা সর্বশ্রেষ্ঠ নবীর উম্মত। তাহলে আমি আপনি সর্বশ্রেষ্ঠ নবীর উম্মত হওয়ার পর হুজুর পাক আলাইহিস্সালাত ওয়া সালাম আমাদের মুক্তির দিশারি হয়ে আমাদেরকে যে গাইডলাইন দিয়েছে সেই গাইডলাইনকে যদি আমরা মজবুতভাবে ধরি তো আর এদিক সেদিক যাওয়ার কোনো সুযোগ নাই। কিন্তু আফসোসের বিষয়, পরিতাপের বিষয়, আজকে আমরা কাকে ফলো করি? বর্তমান সোসাইটি বলেন, বর্তমান সমাজ ব্যবস্থা বলেন, আমরা যারা আছি দেখা যাচ্ছে কোনো ইউটিউবারকে, কোনো খেলোয়াড়কে, কোনো গায়ককে যদি দেখেন, যারা মেয়ে রয়েছে কোনো নায়িকাকে, কেন? আল্লাহ তাআলার প্যারা মাহবুব সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম আমাদের মুক্তির জন্য, আখিরাতে কামিয়াবির জন্য কোন স্টাইল অবলম্বন করতে হবে, কিভাবে চলতে হবে, কিভাবে ফিরতে হবে, সব কিছুর একটা সুন্দর জীবন ব্যবস্থা দীন ইসলাম আমাদেরকে উপহার দিয়েছেন। দীন ইসলামকে আল্লাহ তাআলা পরিপূর্ণ করে দিয়েছেন। যেমন আল্লাহ তাআলার প্যারা হাবিব সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের বারগাহে এক ব্যক্তি আসলো, এসে জিজ্ঞাসা করলো, ইয়া রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম, আমার আব্বাও বেঁচে আছে, আমার মাও বেঁচে আছে, এখন আমি কার খেদমত
আমি কাকে বেশি প্রাধান্য দিব। অনেকে বেশি বাবাকে ভালোবাসে দেখবেন সন্তানদের মধ্যে, অনেকে আবার মাকে বেশি ভালোবাসে। আচ্ছা, এখন মা বাবা দুজনে আছে, এখন কাকে বেশি প্রাধান্য দিবে? আল্লাহ তাআলার প্রিয় মাহবুব সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম এত সুন্দর দীন ইসলামের এমন কিছু বাকি রাখে নাই যেটা আমরা অন্য জায়গা থেকে তালাশ করে নিতে হবে, বরঞ্চ আল্লাহ তাআলার প্রিয় মাহবুব আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালাম দীন ইসলামকে আল্লাহ তাআলা পরিপূর্ণতা দান করেছেন, সব বিষয় আল্লাহ তাআলার প্রিয় হাবিব সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম আমাদেরকে জানিয়ে দিয়েছেন। তা আরজ করল আল্লাহর হাবিব সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম, প্রতি উত্তরে বলল যে তোমার বাবা বেঁচে আছে, খেয়াল রাখো সম্মানের ক্ষেত্রে, সম্মান দেওয়ার ক্ষেত্রে তোমার বাবা বেশি হকদার, সম্মান দেওয়ার ক্ষেত্রে তোমার বাবা বেশি হকদার রয়েছে, আর খেদমতের ক্ষেত্রে, খেদমত পাওয়ার ক্ষেত্রে, তোমার পক্ষ থেকে দেওয়ার ক্ষেত্রে মা বেশি হকদার রয়েছে। তাহলে বাবাকে বেশি ভালোবাসতে গিয়ে যাতে মাকে ছোট করা না হয়, আবার মায়ের খেদমত করতে গিয়ে যাতে বাবাকে অসম্মানী করা না হয়, সুন্দর একটা দিক নির্দেশনা আল্লাহ তাআলার প্রিয়া মাহবুব সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম আমাদেরকে দিয়েছেন। তো কি অপূর্ণতা আছে! এরপরও দেখবেন আমরা ব্যবসা করি, আমরা আল্লাহর হাবিব সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের কোন তরিকার মধ্যে ব্যবসা করেছেন। আরে ব্যবসা করা তো সুন্নাত। ইমামে আজম আবু হানিফা রহমাতুল্লাহ আলাই অনেক বড় ইমাম ছিলেন, অনেক বড় তাবি বুজুর্গ ছিলেন, একেবারে প্রথম কার আমলে এত বড় বুজুর্গ হওয়ার পর ইমামে আজমের তো আমরা অনুসারী রয়েছি, ইমামে আজম আবু হানিফা আমরা হানিফি রয়েছি, কোটি কোটি হানিফি রয়েছে, ইনি কাপড়ের ব্যবসায়ী ছিলেন। তাহলে কোন তরিকার মধ্যে, দেখেন আমরা অনেক সময় আমরা ব্যস্ততা দেখাচ্ছি, আমি ব্যবসায়ী মানুষ আমার দ্বারা সব কিছু আসে নাই, আমরা অনেক সময় বলে থাকি ভাই আমি তো আমি আমার যে কাজ আমার ওই কাজের মধ্যে যে আমার সময় হয়ে ওঠে না। দেখেন আমাকে আপনাকে আমরা যারা আছি এখানে আমাদেরকে কোন কাজটা করতে হবে, আমি ব্যবসা করব ওয়েলকাম, চাকরি করব ভালো, পরিবার পরিজনকে নিয়ে কিভাবে চলব, আমি কিভাবে শয়ন করব, আমি কিভাবে আহার করব, আমি কিভাবে পথ চলব, আমার প্রতিবেশী আমার আপনজন যখন অসুস্থ হয়ে যাবে তাকে কিভাবে সেবা শুশ্রূষা করা লাগবে, প্রত্যেকটা বিষয় প্রত্যেকটা ক্ষেত্রে আল্লাহ তাআলার প্রিয়া মাহবুব সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের 63 বছরের হায়াত জিন্দেগিতে আমাদেরকে দেখিয়ে দিয়েছে। কারণ আমরা যারা আছি আমাদের কাজ হচ্ছে হুজুর পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের দেখানো পথকে আমরা মেনে নেওয়া, শুধু মেনে নেওয়ার মধ্যে সীমাবদ্ধ নয় বরঞ্চ সে পথ এবং মতকে কি করা, অনুসরণ করে সামনে অগ্রসর হওয়া। তো অগ্রসর হব তো ইনশাআল্লাহ আমাদের কবর রৌনক হয়ে যাবে, কবরে গেলে সেটা আমাদের জন্য, আমাদের কবর সাধারণ কবর থাকবে না, কারণ আল্লাহওয়ালা যারা রয়েছে পৃথিবীর বুকে যত বড় বড় আল্লাহর ওলি রয়েছেন এরা কিভাবে আল্লাহওয়ালা হয়েছে, তারা আল্লাহকে মেনেছে, আল্লাহ তাআলার প্রিয়া মাহবুব আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালাম যে দিক নির্দেশনা দিয়েছেন সেই দিক নির্দেশনাকে মানার কারণে তারা কামিয়াবি হয়েছে। শত বছর হয়ে যায়, হাজার বছর হয়ে যায়, আজ থেকে হাজার বছর পূর্বে শাহিন শাহ বাগদাদ হুজুর সৈয়দি গোসে পাক বরপীর আব্দুল কাদের জিলানি রহমাতুল্লাহ আলাই বাগদাদ শরীফের মধ্যে আরাম করছেন, খাজা গরিব নওয়াজ রহমাতুল্লাহ আলাই আজমির শরীফের মধ্যে আরাম করছেন, আমরা এখনো জিয়ারত করতে যাই, তাদের ফাতিহা করি, তাদের থেকে বরকত নেওয়ার জন্য তাদেরকে স্মরণ করি, তারা কোন আমলটা করেছেন, তারা নিজের জিন্দেগিটা আল্লাহ তা রসুল সাল্লাহু আলী ওয়াসাল্লামের মুহাব্বতের মধ্যে ভালোবাসার মধ্যে উৎসর্গ করেছেন, নিজের মতো চলে নাই। আমরা অনেকে বলি না আরে আমার মতো আমাকে চলতে দাও, দেখা যাবে পরে কি হবে দেখা যাবে, আরে দেখা কিভাবে যাবে ভাই, কবরে গেলে সেটা কি দেখা যাবে, তখন তো সুযোগ থাকবে না দেখার জন্য, আপনি টেস্ট করার দরকার নাই, যে পথে চলে আল্লাহওয়ালাগণ কামিয়াব হয়েছে আমার আপনার দরকার সে পথ মতকে অনুসরণ করা। বুঝতে পারলাম, এখন তো আমি ব্যবসায়ী, আমি কর্মজীবী, আমি চাকরিজীবী, হ্যাঁ আপনি সব কিছু করেন কিন্তু আমি যে কাজটাই করি না কেন সেই কাজটা যদি সুন্নত মোতাবেক হয়, আল্লাহর হাবিব সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের দেখানো পথে হয় সেটা আমার জন্য সওয়াব হয়ে যাবে। আল্লাহ তাআলা কত বড় দয়াবান, আমাদের একটু নিজের প্রতি মায়া করা দরকার, আমার কি হবে, আমরা আল্লাহর পিয়ারা নবী আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালামের মতো
शान वाला असमत वाला एत मर्तबा वाला नबी आम्रा पे किताबर मध्य रही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कत मर्तबा वाला कत बेशी नूरानी छिल कारण हुजूर पाक अली सलाम शान असमत बुझते हैं আমাদের নবী রাসূল পাক আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালামের দরবারে কিন্তু সোমবার এবং বৃহস্পতিবার আমাদের আমলনামাগুলো পেশ করা হয়। আমরা অনেকেই জানি না আল্লাহর হাবিব আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালামের উম্মত হিসেবে আমরা উম্মতের জায়গায় আছি। হুজুর পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামকে আমরা কোটিবার কোট পুরা জিন্দেগি ইয়া রাসূলুল্লাহ ডাকলাম, আর আল্লাহর হাবিব সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম যদি বলে একবার বলে উম্মতি, কোনটা দামি? একবার উম্মতি বলাটা আমরা সবাই মিলে যদি কোটি কোটি বছর যদি ইয়া রাসূলুল্লাহ বলি, কিন্তু আল্লাহর হাবিব আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালামের একবার উম্মতি ডাকটা অনেক উত্তম রয়েছে। আল্লাহর হাবিব আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালামের দরবারে আমাদের আমলনামা পেশ করা হয়, যদি ভালো দেখে তখন শুকরিয়া জ্ঞাপন করে আল্লাহর দরবারে, আর দেখে যখন উম্মতের আমলনামা কমজোর রয়েছে, গুনাহ রয়েছে, তখন কান্না করে করে আল্লাহর দরবারে আমাদের জন্য মাগফিরাতের দোয়া করে। আমরা যারা রয়েছি আমরা কি চাইব যে নবী আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম আমাদের মায়ের চেয়েও দামি, আমাদের বাবার চেয়েও দামি? বলা হচ্ছে ফারুক আজম রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু একবার নবী পাক আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালামের দরবারে উপস্থিত হলেন, বললেন ইয়া রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম, আমি আপনাকে এত ভালোবাসি, আমি আপনাকে আমার ধন সম্পদ পরিবার পর্যন্ত সব কিছু থেকে বেশি ভালোবাসি। আল্লাহর হাবিব আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম জানিয়ে দিয়েছেন এখনো তুমি পরিপূর্ণ হও নাই, তখন কি করা লাগবে? বলে ততক্ষণ পর্যন্ত কেউ পরিপূর্ণ ইমানদার মুমিন হতে পারবে না যতক্ষণ না নিজের জান মাল পরিবার পরিজন সব কিছু দেখে আমির অমির মহব্বতটা বেশি হবে না। তখন ফারুক আজম রাদিয়াল্লাহু তাআলা বলে ইয়া রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম, ওই মহান রবের শপথ করে বলছি আমার পরিবার পরিজন আমার ধন সম্পদ আমার সব কিছু সন্তান সন্ততি এমনকি নিজের জানের চেয়ে তো ইয়া রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম আমি আপনাকেই বেশি ভালোবাসি। কারণ আল্লাহর হাবিব সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম খুশি হয়ে গিয়েছেন। এগুলো আমাদের জন্য শিক্ষা, আমাদের জন্য নসিহত যে আল্লাহ তাআলা এত দয়ালু নবীকে আমাদের নিকট তশরিফ নিয়ে পাঠিয়েছেন। আমাদের নবী রাসূল পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম জিন্দা নবী, নূরানি নবী, আল্লাহর হাবিব আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম আমাদের ব্যাপারে জানেন। এখন বলি আপনাকে, মা যদি আপনার অসুস্থ হয়, আমার মা যদি অসুস্থ হয়, আমার বাবা যদি অসুস্থ হয়, আমরা খুশি হই না বেজার হই নাকি মনোমালিন্য হই, মন খারাপ হয় কিনা ব্যতীত হয় কিনা? বেজার হয় না, খুশি হয় না, মন ব্যতীত হয়, মন ব্যতীত হয়, অন্তর কেঁপে উঠে কান্না চলে আসে যে আমার মার অবস্থা ভালো না, আমার বাবা অসুস্থ, আমার সন্তান অসুস্থ। আরে যে মা বাবা যে সন্তান সন্ততির মহাব্বত যদি এক জায়গায় রাখি, এই মা বাবা বলি সন্তান সন্ততি বলি স্ত্রী বলি পরিবার পরিজন বলি সবাই যারা রয়েছে সবাই কাল কিয়ামতের দিন আমাকে আপনাকে সবাইকে ছেড়ে আলাদা আলাদা হয়ে যাবে, কেউ কারো হবে না। ওই মুহূর্তে নবী পাক আলাইহিসসালাতু ওয়াসসালাম যার পক্ষে সুপারিশ করবে, যার জন্য সুপারিশ করবে, তো সে কামিয়াবি হয়ে যাবে। এত বেশি সুপারিশ করবে আল্লাহ তাআলার দরবারে যে উম্মতের পক্ষে সুপারিশ হয়ে যাবে তো সে উম্মতের তরি পার হয়ে যাবে। তা আমরা চাই আমাদের মা বাবাকে কান্না করাতে আমরা চাই না? তাহলে হুজুর পাক আলাইহিসসালাতু ওয়াসসালাম আমাদের গুনাহের কারণে কান্না করুক সেটাকে আমরা চাইব, আমরা চাইব না? হুজুর পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম এত বেশি মর্তাবাওয়ালা, এত বেশি শানওয়ালা, কিতাবের মধ্যে আসছে নবী পাক আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালাম যখন কারো চেহারায় মধ্যে কোনো কালো ব্যক্তি মনে করেন, কোনো কালো গোলাম বলেন, যখন চেহারার মধ্যে হাত বুলিয়ে দিত তখন তার অবস্থাটা কেমন হতো? ওই ব্যক্তি যখন কোনো ঘরের মধ্যে তশরিফ নিয়ে যেত আল্লাহর হাবিব আলাইহিস সালাতু ওয়াস সালামের নূরানি হাতের স্পর্শের বরকতে তার চেহারা এত আলোকিত যে অন্ধকার ঘর আলোকিত হয়ে যেত। একবার হযরতে সাইয়্যিদাতুনা আয়েশা সিদ্দিকা তাইবা তাহেরা রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহা বলেন, আমি কাপড় সেলাই করছিলাম, এমন সময় হঠাৎ করে বাতিটা নিভে গেল, আমার নিচে পড়ে গেল,
বাতি নিবার সাথে সাথে আমি যে সেলাই করছিলাম আমার সুইটা হাত থেকে পড়ে গিয়েছিল, আমি খুঁজে পাচ্ছিলাম না। এমন সময় সমস্ত নবীদের নবী আখেরি নবী মুহাম্মদ আরবি হুজুর পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ওই অন্ধকার ঘরের মধ্যে তশরিফ নিয়ে আসতেন। হুজুর পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের শরীর মুবারক এত বেশি ব্রাইটনেস ছিল, এত বেশি আলোকিত ছিল, হুজুর পাক আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালাম এর শুভ আগমনে ওই অন্ধকার ঘর আলোকিত হয়ে গেল। এরপর আমি সুইটা নিচ থেকে কুড়িয়ে নিলাম, তাহলে কেমন আলো হলে চুট্টা সুই যেটা পড়ে গিয়েছিল সেটা পাওয়া যায়, হাত দিয়ে নিতে পারে। তাহলে হুজুর পাক আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালাম এত নূরানিওয়ালা, এত নূরওয়ালা, এত মর্তাবাওয়ালা আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন আমাদেরকে দান করেছেন। শায়ের বলে না, নূরওয়ালা আয়া হে নূর লেকার আয়া হে, নূর নবী এসেছে, নূর নিয়ে এসেছে। নবী আলী সালাত ওসলামের নূরে সারা জাহান আলোকিত হয়েছে, সে নবী পাক আলী সালাত ওসলাম এর উম্মত আমরা রয়েছি। ছোটখাটো বিষয় না, নর্মাল কোনো বিষয় না, অনেক এটা যদি আপনি সূক্ষ্মভাবে যদি আপনি চিন্তা করেন, একটু যদি খেয়াল করেন, তাহলে বুঝতে পারবো যে আল্লাহ তাআলা আমাদেরকে কতই না দয়া করেছেন। আল্লাহর হাবিব আলী সালাত ওসলামের শান ও আসমত এমন, আমরা কাকে ফলো করব? আরে আমরা তো আল্লাহর হাবিব আলী সালাত ওসলামকে ফলো করব, এত মর্তাবাওয়ালা আপনি অবাক হয়ে যাবেন। আমরা তো নবী পাক আলী সালাত ওসলামের বারগাহে যাওয়ার জন্য তামান্না করি, বুলালো হাম গরিব কো বুলালো ইয়া রাসূল আল্লাহ, আমরা বলি কি না, বুলালো ফির মুজে এ শাহে বাহারুবার মদিনে মে, আমরা বারবার মদিনায় যাওয়ার জন্য তামান্না করি, একবার হলে জিয়ারত, দ্বিতীয়বার যাওয়ার জন্য আশা রাখি। যারা একবারও যেতে পারে নাই, মনের মধ্যে নবী পাক আলী সালাত ওসলামের বারগায়ে হাজির দেওয়ার জন্য আমাদের মন বেকুল হয়ে যায়, আগ্রহ বৃদ্ধি পায় যে কবে যাব মদিনা। আর সেই মদিনাওয়ালা নবী রসুল পাক আলী সালাত ওসলামের শান ও আসমত এমন রয়েছে, আমরা কেন হুজুর আলী সালাত ওসলামকে আমরা ফলো করব? শুনুন শুনুন, এত মর্তবাওয়ালা কিতাবের মধ্যে আসছে যে একবার এক বেদুইন আসলো, এসে বলল যে মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম আপনি কি এই গাছকে আপনার সামনে উপস্থিত করতে পারবেন? দেখেন প্রশ্নটা কেমন, যে আপনি কি এই বৃক্ষরাজিকে, বৃক্ষগুলো আপনার সামনে উপস্থিত হতে পারবেন? তখন নবী পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম কিরশাদ করলেন, তুমি গিয়ে গাছকে বলো যে মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম তোমাকে ডেকেছে। এটা বলে নাই যে আমি বলছি, এই গাছ চলে আসো, ওই বেদুইনকে দিয়ে বলাচ্ছে, তুমি গিয়ে বলো যে মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম তোমাকে ডেকেছে। আর হুজুর পাক আলাইহিসসালাতু ওয়াসসালামের ডাক যদি চলে আসে, হুজুর পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের যখন ইশারা পেয়ে যায় গাছ বৃক্ষ কেমন খুশি হয়, কিতাবের মধ্যে বর্ণিত রয়েছে ওই গাছ কি করছে জানেন? তা কিভাবে আসবে, সে একবার ডানে, একবার বামে, একবার পেছনে, একবার সামনে হেলতে শুরু করলো। হেলতে হেলতে ওই গাছটা একেবারে শিকড় থেকে উপড়িয়ে উঠে হুজুর পাক আলী সাল্লাতু ওয়াসসালামের দরবারে চলে আসলো, এবং হুজুর পাক সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের দরবারে হুজুর পাক আলী সাল্লাতু ওয়াসসালামকে সিজদা করতে শুরু করলো। তো সাহাবায়ে কেরাম গণ আরজ করলো, ইয়া রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম, যেখানে বৃক্ষ আপনাকে সিজদা করে তো এর চাইতে তো হকদার তো আমরা বেশি রয়েছি। নবী পাক আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালাম বললেন, না আমি এটার ইজাজত দিচ্ছি না। তাহলে হুজুর পাক আলাইহিস সালাতু ওয়াসসালামের শান ও আসমত বৃক্ষরাজি চিনেছে, তো আমরা কেন চিনব না? সে নবীকে আমরা ফলো করবো ইনশাল্লাহ, করবো ইনশাল্লাহ। আল্লাহ পাক আমাদেরকে আমল করার তৌফিক দান করুক। মাশাআল্লাহ, মারকাজি মজলিসে সূরা নিগরান তশরিফ নিয়ে এসেছেন, নিগরানে সূরার আগমন মাশাআল্লাহ, আমরা বড়ই সৌভাগ্যবান। আমাদের মাঝে মারকাজি মজলিসে সূরা নিগরান হাজি ইমরান আত্তারি তশরিফ নিয়ে এসেছেন, আলহামদুলিল্লাহ। আল্লাহ পাক রব্বুল আলামিন দরবারে শুকরিয়া জ্ঞাপন করি। আমরা মনোযোগ সহকারে হুজুরের বয়ান শ্রবণ করব ইনশাআল্লাহ আজ্জা ওয়াজাল। আলহামদুলিল্লাহ রাব্বিল আলামিন ওয়াসসালাতু ওয়াসসালামু আলা সাইয়্যিদিল মুরসালিন আম্মা বাইদ ফাআউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। আসসালাতু ওয়াসসালামু আলাইকা ইয়া রাসূলুল্লাহ, সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম।
وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. अल्लाह पाक जब बद्दे से आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम इरशाद फरमाइंदा जो कोई मुझे मथे अकड़ी बार दुरुद पढ़नो अल्लाह पाक इंजे मथे सो रहमत नाजिल फरमाइनो। दुरुद पाक पढ़ो اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. چٹاگوں منگریو پا اجتماع میں شامل ہوں نے میں کے بتارن میں ہوا کہ میجورٹی تقریبا پنی میمن کمیونٹی دا ایکو جمع تھی ہے تا लेकिन सारी गाल मेहमान के साथ साथ की एक बांग्लादेश या बंगाली स्पीकिंग इस्लामी भाई भी इन पर खाली मेमनी में बयान करा तो है तो वो रही विन ना ने उर्दू में बयान करा तो शायद बदे के फायदो थी नो बीच ने थोड़ी थोड़ी बीच में मेमनी बोली गिन ना तो यह के थोड़ा मिक्स बयान थी विन नो वरना तो मेमरी में थी कि बेचारा जो मेमरी न था समझी सकन ये खाली पाँच मुझे बाट ना न कहा चलो कि थी रही है कोरो थी रही ही नहीं खबर हुए तो उर्दू में बयान करने में ये कहीं बदे के शायद फायदो बता रहे थे उन्होंने खाली बदे छोटा का मेहमान उन्ना था ठीक है लेकिन इन्होंने मदनी चैनल तभी पाई हो तो मदनी चैनल तो दुनिया वाले तो अल्लाह ताला आसानी करे आफियत दिए ने आंजो पांजो बदे जो जमा थी अल्लाह पाक कबूल फरमाई गया। चूँकि ज़्यादातर यहाँ पर बिजनेस कम्युनिटी इनवाइट की गई है लिहाजा मेरा जो मौजू होगा टॉपिक होगा वो ट्रेडिंग बिजनेस ही पॉइंट ऑफ व्यू पर मैं इंशाल्लाह कुछ आपसे बयान करूँगा। एक बहुत प्यारे बुजुर्ग रहमतुल्लाह ताला अलैह का वाक्या सुनाता हूँ मैं आपको। इनका नाम था हज़रत सैयदना इब्ने मुनकदीर इब्ने मुनकदीर रहमतुल्लाह ताला अलैह। ये कपड़ों का व्यापार करते थे कपड़ों का कारोबार करते थे जुब्बे अब एक कब्बे बिजनेस था इनका। अब 10 दिरहम का भी था 5 दिरहम का भी था मुख्तलिफ जुब्बे इनके यहाँ होते थे। पर 2% जो कपड़ों भी आए ने 5% जो भी आए ने 20% जो भी आए बांग्लादेश में तो टको ले तो ये अलग अलग रेटों के इनके पास जैसे हमारी दुकानों में अलग अलग रेटों का आइटम होता है इनके पास अलग अलग रेटों के आइटम्स थे। तो दुकान पर आप नहीं थे दुकान आपकी थी ऑनर थे मालिक थे आप बुजुर्ग थे रहमतुल्लाह ताला अलैह। तो आपका जो मुलाजिम था वो गुलामों का दौर होता था आज नौकरी का दौर है मुलाजिम रखू था पा तो उसने आपने उसकी दुकान उसके सपोर्ट की और आप कहीं चले गए थे तो उसने क्या किया कि 5 वाला जो कपड़ा था उसने 10 में बेच दिया पाता राजी थी विनो सेल्समैन सारू है व्यापार कर रहे थे अलग दुकान संभालेगी नहीं तो आपने उसने 5 वाली चीज 10 में बेच दी। जब आपको इसका पता चला हज़रत सैयदना इब्ने मुनकदीर रहमतुल्लाह ताला जब पता चला कि मेरे मुलाजिम ने मेरे आदमी ने 5 की चीज 10 में बेच दी तो आप उसको ढूंढने लगे ये खरीदा किसने। तकरीबन पूरा दिन ढूंढते रहे बाजार के अंदर कि ये किसने खरीदा आखिर वो मिल गया आप अपने कपड़ा तो पहचानते थे तो
तो आपने उसे कहा कि मेरे आदमी ने गलती से 5 का माल जो था तुम्हें 10 में बेच दिया है। तो उसने कहा कि कोई नहीं, मुझे 10 में भी बारे आता है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैंने अपनी पसंद से लिया है। तो उन्होंने कहा नहीं, ये दुरुस्त नहीं हुआ है, आप मुझे 5 वापस ले लो। कब मुझे भाई है ही नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको क्या प्रॉब्लम है? बोला नहीं, आपके पास 3 कंडीशन है, यानी 3 हल तो ही ना जोटे, या तो आप मुझसे 5 दिन वापस ले लो, या आप मुझसे 10 वाला कपड़ा ले लो, या ये लेकर पैसे वापस ले लो। उसके सामने आपने ये 3 कंडीशन रख दी। तो उसने कहा ठीक है, आप मुझे 5 वापस कर दे। उसे 5 वापस कर दिए उन्होंने, और वो 5 लेकर चला गया। उसे आगे जाकर किसी से पूछा कि ये भी बुजुर्ग कौन है? तो इन्होंने कहा कि ये हजरत सैयदना इब्ने मुनकदिर रहमतुल्लाह ताला अलैह। उसने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह। अच्छा, ये है हजरत सैयदना इब्ने मुनकदिर अलैह रहमा? कहा ये है। तो उसने कहा कि हमारे गांव में जब बारिश नहीं होती ना, तब अल्लाह पाक से इनका नाम लेकर दुआ करते, अल्लाह इनके सदके में बारिश बरसा, अल्लाह पाक हमारे लिए बारिश बरसा देता है। अरे पहला जड़ा व्यापारी वा वागर भाई मेमड़ी में बस शॉर्ट बोलू ना, पहला जा व्यापारी एरा वा, यानी के वधारे नफो। अरे की थी के पजी जी जी हाल पाके तोड़ो सेल्समैन पता रे पसंद है ना पाण ओड़ो मारो मिली तो पादा जी पगार भी डबल गड़ी हो जो। ऐसा सेल्समैन किसको अच्छा नहीं लगता कि जो अपनी चीज यूं बेच देवे, स्टॉक का माल फ्रेश करके बेच देवे। उधर क्या गंजे के कंगी कंगी बेची हुई कि वह घुमाया करे मते थे। तो एड़ो सेल्समैन था पता पांच जेट हले तो न डिमांड आए, चपली चिकनी चिपड़ी गालियों करे, उल बातें करे, ये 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 क्वालिटी, ये क्वालिटी, ये क्वालिटी। एरोज अकड़ो वाक्य हजरत सैयदना यूनुस बिन उबैद रहमतुल्लाह ताला अलैह का भी ऐसा ही वाक्य, इनके साथ भी यही हुआ। ये नमाज के लिए चले गए, पीछे दुकान छोप कर चले गए। इनके पास भी 500 का और इस तरह अलग अलग कीमतों का लिबास हुआ करता था। डेफिनेटली ये कोई नई बात नहीं है, हमारी दुकान में भी 10 किस्म की वेराइटियाँ होती हैं कि भाई ये भी है, ये भी है, ये भी है। क्वालिटी वाइज भी अलग होता है, ब्रांडेड चीज़ें अलग होती हैं, लोकल चीज़ें अलग होती हैं, रेट वाइज अलग होता है। कस्टमर के अपने अपने रेट्स होते हैं, हर कोई तो महंगी चीज़ खरीद नहीं सकता। तो ये आज से नहीं, पहले से भी चलता चला आ रहा है। तो इनके दुकान में भी इसी तरह मुख्तलिफ रेटों के आइटम्स रखे हुए थे। फैब्रिक कपड़े का एक काम था, जुबा। पहले के बुजुर्गों ने कपड़े के काम को बड़ी अहमियत दी थी, यानी कहते थे कि जन्नतियों वाला काम है ये, कपड़े के काम को वैसे ही जमाने से एक इम्पोर्टेंस हासिल है। फैब्रिक बिजनेस, अब इसमें दुकान फैक्ट्री इसका मुझे नहीं पता, कपड़े के काम को हमारे बुजुर्गों ने पसंद किया है कि यार फैब्रिक का काम पसंदीदा काम रहा है। मैंने जो किताब में पढ़ा है वो मैं बयान कर, यार उलूम में इमाम गजाली की बातों से ये समझ में आता है। खैर, इनके साथ भी ऐसा, ये नमाज के लिए गए थे, जब ये वापस आए तो वापस आकर इन्होंने जब एक शख्स के हाथ में अपना दुकान का सामान देखा तो उसको ऐसे पूछ लिया कितने का खरीदा। तो उसने कहा कि 50 का। आपने कहा ये तो 20 का है। कहा भाई मैंने को 50 में समझ में आता है, मेरे यहां इससे महंगा है ये। तो कहा नहीं, या तो ये वापस करो या अपने बाकी पैसे लो। उन्होंने भी ऐसा ही किया और दोनों ने अपने दुकान पर अपने बंदे को जो पापा मारो 500 मारो है, हम लोग मेमरे क्या बोलते हैं, मुझे मारो है, उर्दू में क्या बोलते हैं, हमारा बंदा है, ये मेरा बंदा आ रहा तुम्हारे पैसे लेकर, या बंदा नौकर गुलाम मेरे मातहत इसमें आता है। बंदों का लकड़ी माने में तो जगह बंदो बंदगी ये माने में ही नहीं आता। बंदा और साड़ा बंदा है, पंजाबी में चुनता ना, मुझे माड़ू है, मेरा बंदा है। तो आप दोनों बुजुर्गों का मैंने किताबों में पढ़ा है, अब दोनों ने जाकर अपने दुकान के आदमी को समझाया कि तू अल्लाह से डरता नहीं है। एक ने कहा कि मैंने कोई इनके साथ ज्यादती थोड़ी की है, हम दोनों ने रिजामंदी से सौदा किया है, वो इसमें राजी था। तो आपने फरमाया क्या तू अपने लिए पसंद करता कि तुझे 50 की चीज 100 में दी जाती या तुझे 20 की चीज 50 में दी जाती?
तो अपने लिए तो पसंद ही करता है ना। तो मोमिन वो जो अपने लिए पसंद करता है, अपने मुसलमान भाई के लिए वही पसंद करता है। आज मेरी बिजनेस कम्युनिटी जो मुझे सुन रही है ना, ये दोनों वाकियात जो है ना, आज मेरा ख्याल है अगर ऐसा कोई इसके आजू बाजू को भी आदमी मिले तो बोले आदमी कह रही अल्लाह का वली है। अरे इतना हमारे यहाँ कमाने के ताल्लुक से एक दीन की समझ, दीन का ख्याल, लोगों की गमखारी, लोगों की खैर ख्वाही, थोड़ा आसान करके बेचना, थोड़ा सस्ता करके बेच देना। अब देखिए पिछले दिनों ये कोविड जो आया, कोविड में यकीनन लोगों ने दिल खोलकर अल्लाह की राह में खर्च भी किया, मानता हूं मैं, कपड़े भी दिए, अनाज भी दिया, लेकिन कमाने वालों ने भी कसर नहीं छोड़ी। पता था कि लोगों को अनाज की जरूरत है, उन्होंने अनाज महंगे किए। दुनिया में तो हुआ था, यहां कितना हुआ नहीं हुआ मुझे नहीं पता, लेकिन बाज लोगों ने कोविड से फायदा उठाकर अपनी तिजोरियां भी भरी हैं। शायद यहां भी हुआ होगा, क्योंकि अब कौवा हर जगह काला ही होता है, ऐसे लोग हर जगह पाए जाते हैं कि जो लोगों की मजबूरी, उनकी परेशानी और उनके दुखों से फायदा उठाते हैं और अपने नफे बनाने में लग जाते हैं। हालांकि वाकई ये कोविड का जो टाइम गुजरा, अल्लाह ताला हिफाजत करे, कुछ ना कुछ इतला दोबारा आती रहती है कि यार कुछ और हो गया, कुछ और हो गया। अल्लाह पाक हमें इन आफतों से प्यारे हबीब के सदके में हिफाजत फरमाए, सेहत और तंदुरुस्ती दे, हमारा ईमान अल्लाह पाक सलामत रखे। मगर मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, जरा सोचने की बात यह है कि एक वक्त कुछ लोग वो थे कोविड में कि जिन्होंने अल्लाह की राह में खर्च करके जन्नत के सौदे किए होंगे, और कुछ लोग वो थे जिन्होंने लोगों को उन दिनों में भी काट कर, इनको कोई खौफ खुदा नहीं आया होगा कि यार लोग तकलीफ में, लोग परेशान है, घर में खाने को नहीं है, पीने को नहीं है, दूध नहीं है, आटा नहीं है, डबल रोटी नहीं है, पहनने ओढ़ने का सामान नहीं है, लोगों की जॉबें खत्म हो गई, लोगों की नौकरियां खतरे में आ गई। अब तो महंगाई, आप देखिए इसका साइड इफेक्ट, एक आफ्टर इफेक्ट उसको आते थे, कहते हैं अब महंगाई बढ़ रही है, क्योंकि डेफिनेटली दो ढाई साल से जो एक क्लोज रहा है दुनिया, वर्ल्ड एक दुनिया बंद रही है, तो वो सारा जो खुलेगा, तो जब वो खुल रहा है तो वो अगला पिछला कवर भी हो रहा होगा, कमाने की भी कोशिश हो रही होंगी, सब कुछ हो रहा होगा। मगर ये जो बुजुर्गों का जो हाल था, और कम नफे पर कारोबार करते थे, मैं आपको बताऊं सहाबाए कराम में सबसे ज्यादा अमीर सहाबी हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ थे। हजरत उस्मान गनी बहुत मालदार थे रजी अल्लाह तआला अन्हु, बहुत मालदार थे, सहाबाए कराम में बहुत मालदार थे। मगर जो सबसे ज्यादा अमीर थे ना, सबसे ज्यादा मालदार थे, उनका नाम था हजरत सैयदना अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला अन्हु। दोनों अशरे मुबशरा में, यह भी आपको बता दूं कि अशरे मुबशरा यानी वो 10 खुशनसीब सहाबा जिन्हें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बराए राज जन्नत की बिशारत दी है, कतई जन्नत, यानी इनके जन्नती होने में कोई शक की गुंजाइश नहीं, तो हर सहाबी जन्नती है, मगर बास खास इसमें नाम अलग अलग लिए जाते हैं। तो इनमें अशरा मुबशरा, अशरा कहते हैं आशुरो है ना, आशुरो दो, अशरा 10, मुबशरा जिनको खुशखबरी दी गई, बिशारत दी गई, अशराए मुबशरा वो 10 सहाबा जिन्हें खुशखबरी सुनाई गई, किसकी, जन्नत की। अबू बकर फिल जन्ना, उमर फिल जन्ना, उस्मान फिल जन्ना, अली फिल जन्ना, यूं मतलब 10 सहाबा के नाम है। इनमें हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ भी शामिल है जिनको सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की बिशारत दी है। ये व्यापारी थे, आप समझ रहे हैं, ताजिर तिजारत करने वाले और अशरे मुबशरा में शामिल है। सिद्दीक अकबर तिजारत करने वाले हैं, अशरे मुबशरा में शामिल हैं। फारूक आजम तिजारत करते थे, अशरे मुबशरा में शामिल हैं। हजरत तलहा तिजारत करते थे, अशरे मुबशरा में शामिल हैं। अब्दुर्रहमान बिन औफ तिजारत करते थे, अशरे मुबशरा में शामिल हैं। यानी जन्नती साहब आए, तिजारत करते थे, कारोबार करते थे और जन्नत की बिशारत भी देते थे। यानी कितनी इनकी तिजारत के अंदर खूबसूरती, ईमानदारी और तकवा होगा, यानी जन्नत की बिशारतें मिली हैं। अभी तो मतलब जो वधारे कप्पी उड़ो आप व्यापारी, जो ज्यादा काटे वो ज्यादा व्यापारी, जो दिमाग से ज्यादा चालाकी करे वो बड़ा व्यापारी। एक आदमी अपने हाथ की सफाई से लोगों की तिजोरी साफ करता है, एक आदमी दिमाग की सफाई से लोगों की तिजोरी साफ करता है। तो असल है ये कि जो अपने लिए पसंद करे, अपने भाई के लिए वही पसंद करे। हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रदी अल्लाह ताला अन्हो,
ये सबसे ज्यादा अमीर, सबसे ज्यादा अमीर साहबी, मालदार साहबी। और इनकी आदत यह थी कि कम नफे पर कारोबार करते थे। हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला अन्हु से अर्ज की गई, आपकी मालदारी का सबब क्या है, यानी आप इतने पैसे वाले कैसे बन गए? मजा आई ना, अनु सुनू कुड़ो है की पैसे वालों बने तो जरा सुनो। हेलो तो हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला अन्हु से क्या पूछा गया कि आप की मालदारी का सबब क्या है? फरमाया इसके तीन असबाब है, देयर इज अ थ्री रीजन। नंबर वन, पहला सबब, जब भी मुझसे कोई जानवर तलब किया जाता मैं उसे बेचने में ताखिर नहीं करता। आप जानवर बेचते थे ना, जैसे आज हम कहते कैटल फार्म है, जानवरों को बेचते, कैटल फार्म भी बनाते हैं, तो ये जानवर बेचते थे ना जानवर। तो जब भी मुझसे कोई जानवर खरीदने आता तो मैं उसे बेचने में देर नहीं करता था, फौरन बेच देता था। मैंने नफे को कभी नहीं ठुकराया, मैं उधार नहीं बेचता है, उधार रहता बेचन व्यापार की देना। अच्छा, हम उधार क्यों बेचते हैं कि हमको महंगा बेचना होता है, बराबर है? कैश का रेट और है, उधार का रेट और है। उधार में आप रिस्क लेते हैं, पेमेंट आई आई, नहीं आई नहीं आई। क्रेडिट में बेचा हुआ माल आप खाता लिखेंगे जरूर, मगर उसको इनकम रिसीवेबल में रखेंगे। आपके जो अकाउंटिंग की जो टर्म है उसमें इनकम रिसीवेबल है कि ये इनकम आने वाली है। अच्छा, हम क्या करते हैं, हमारा बिजनेसमैन अपना, अच्छा खास तौर पर जो मेरे नौजवान है जो कारोबार भी नया नया करते हैं, अपने अबू का कारोबार संभालते हैं, हमारे बड़े बुजुर्ग ऐसा नहीं करते थे जो आज हमारे नौजवानों की आदत है। मैं स्पेशली अपने नौजवानों से बात कर रहा हूँ। आप लोग क्या करते हैं कि जैसे कोई माल बेचा ना, क्रेडिट में बेचा आपने, प्रॉफिट लिख लिया, 12 लाख जो नफो थी लिखा, 12 लाख रुपए का नफा हो गया। अब 12 लाख रुपए की टिकट विकेट कराए, घूम फिर कर आ गए, नफो थी घूम फिर कर आ गए, बाद में पता चला पार्टी पैसे खा गई। इनकम रिसीवेबल जो है ना, ये इनकम जरूर है बट रिसीवेबल है, स्टिल आपने अभी इसको रिसीव नहीं किया और आप उसको ऐसा इनकम में ले लेते हैं कि आप उसको ऐसे आप इसको खर्च कर देते हैं। सामान ले लिया, कपड़े वपड़े ले लिए, कुछ घूम फिर लिया, पिकनिक शिकनिक कर ली, आ नफा कमा लिया, बाद में पता चला पार्टी आगे पीछे हो गई। हेलो कुंडो दीजिए सारा पैसा भैया। अच्छा, इसका दूसरा नुकसान, आपने उधार माल बेचा, नफे को खर्च कर दिया, अभी नफा आया नहीं है, नफा भी नफा इंग्रो पाजो चोपड़े में आए, अजी लिखत बरत में नफो आ हुआ है, हाथ में थोड़े रोकड़ा थोड़े हाथ में आवा इन, जो हाथ में अच्छे वो सच्चो, जो हाथ में आवे वो जो रोकड़ो सच्चो ना, पैसे हाथ में तो आई नहीं है। अच्छा, हमको जो पैसे देने वाले थे वो आगे पीछे हो गए, अच्छा हमें जिनको इनसे पैसे लेकर देने थे वो हमारी जान पर आ गए, तो मार्केट में बहुत बड़ा सलम आ जाता है, बहुत बड़ा प्रॉब्लम आ जाता है और लोग के चेक बाउंस हो जाते हैं, पैसा रुक जाता है, मार्केट में कारोबार स्टक। बे मानता हूं क्रेडिट का काम भी डेफिनेटली मार्केट प्रैक्टिस है, लेकिन कोशिश यही करनी चाहिए, मेरा मशवरा है मैक्सिमम कोशिश करें कि आप अपना कारोबार उधार पर ना हो तो बेहतर है। अब किराने पर जाए, अब जनरल स्टोर पर जाए, कौन सा उधार में माल बेचते हैं? होटल में जाए खाना खाने के लिए, ऐसा थोड़ी है कि बिल आता है वेटर को बोले ओके ठीक है दे देंगे, तो वो बोलेगा बर्तन धो फिर। तो ये नहीं है, होटलिंग का काम है और दुनिया के बहुत सारे काम है क्रेडिट पर नहीं है, कैश पर है, और वो चल रहे हैं, उनका तो कारोबार तो बंद नहीं होता। असल में वॉल्यूम बड़ा करना होता है बातों का, कारोबार बड़ा करना होता है, प्रॉफिट बड़ा करना होता है और ज्यादा ऑर्डर ले लिए होते हैं, इनको पूरा करना होता है, तो फिर सम टाइम अपनी चीजों को निकालने के लिए फिर बंदा उधार बेचता है या फिर सेल के बोर्ड लगे हुए होते हैं अप टू सो एंड सो। और पूरा साल बेचारे की सेल चली रही होती है, समझ नहीं आती कि नॉर्मल बेचता कब है, जब देखो सेल ही सेल लगी हुई है। तो ये कारोबार हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला अन्हु के तीन मदनी फूल, अगर व्यापारी इसको पकड़ लेना, नंबर वन
कम नफे में भी बेच दिया। यानी यूं समझेगा आप, ग्राहक को वापस नहीं जाने दे रहे, ज्यादा नफे के चक्कर में बाद का पार्टी चली जाती है। तो पार्टी चली जाती है ना, फिर आप रेट टू रेट बेचने जाओ ना, तभी माल नहीं बिकता, ये फिर प्रॉब्लम हो जाता है। अल्लाह पाक घाक बेचता है, अगर दो पैसे आ रहे ना बेच दे। मैं आपको इसकी एक मिसाल देता हूं, हजरत अब्दुर्रहमान बिन आफ रजी अल्लाह ताला अन्हु ने एक मौके पर 1000 ऊंटनियां बेची, ऊंटनी सांडियो, फीमेल कैमेल, 1000 ऊंटनियां बेची। आप समझे कितना बड़ा कारोबार होगा, 1000 ऊंटनियां बेचना, यह छोटा कारोबार तो नहीं हुआ ना। आपने 1000 ऊंटनियां बेची, लेकिन नफे में इन्हें सिर्फ इनकी रस्सियां ही हासिल हुई। आप समझ रहे हैं, जो ऊंटनी की जो रस्सियां थी ना, यही आपका नफा था। सुनिए, तो आपने हर रस्सी 1 दिरहम में बेची, यूं आपने 1000 दिरहम का नफा किया, और 1000 दिरहम ऊंटनियों के उस दिन के चारे से बच गया। अरे ऊंटनी उस दिन अगर ना बेचते तो 1000 दिरहम को ऊंटनी चारा खाती, वो 1000 दिरहम बचे, और जो रस्सियां थी 1 दिरहम की वो बच गई। यानी समझे, रेट टू रेट ऊंटनी बेची, रस्सी ने चारे से नफों की नहीं गिनिया। अब ये कितनी बड़ी बिजनेस मेंटेलिटी, आप समझे, आज दुनिया में MBA ने पता नहीं क्या क्या बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन कर करके बंदा देखता है। मैं कहता हूं अब्दुर्रहमान बिन औफ से सीखे बिजनेस करना कैसा है, रदी अल्लाह तआला अन्हु, इन्होंने कौन सी यूनिवर्सिटी से पढ़ा था, कौन सी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से पढ़ा था, कौन सी मतलब कि इतनी बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटियों से कौन से बड़े बड़े कोर्स किए थे इन्होंने, मैं इन्होंने पता है कहां से पढ़ा था, इन्होंने सरकार की बारगाह में तालीम हासिल की थी। इसको कहते हैं मदरसतुर रसूल से पढ़ा था इन्होंने, इनका मदरसा कौन सा था, मदरसतुर रसूल, सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत थी इन्हें। ये वो लोग थे जिन्होंने इस्लाम और दीन को समझा था। आपके बारे में मैंने पढ़ा है, जब आप हिजरत हुई ना, हिजरत में आप भी तशरीफ ले गए मदीने मुनव्वरा, तो सारा सामान तो चला गया आपका मक्के मुकर्रमा में, आप अमीर थे। लेकिन जब वहां पर अंसार और महाजरीन में जब रिश्ता कायम हुआ, सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भाईचारा रिश्ता बनाया कि एक अंसारी जो मदीने मुनव्वरा में थे वो अंसारी थे, मदद करने वाले मददगार, और जो हिजरत करके आए थे वो महाजिर थे मक्के मुकर्रमा से जो मदीने मुनव्वरा आए थे। तो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबका एक रिश्ता कायम कर दिया था, तो वो अपना माल और अपनी चीजें देते, बहुत खूबसूरत वो पूरा वाकिया है, मैं उसमें अभी नहीं जाता कि इन्होंने किस कदर अपनी चीजें तकसीम कर दी थी सहाबाए करम, आधा आधा कर दिया, आधा आधा कर दिया। तो हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जिनके भाईचारे में आए थे ना अंसार के, तो उनसे सिर्फ उन्होंने एक ही सवाल किया, जब उन्होंने चीजें अपनी देनी शुरू की ना, कहा कि मुझे सिर्फ ये बता दो बाजार कहाँ है। हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने क्या फरमाया, मुझे ये बता बाजार कहाँ है। आप बाजार की तरफ चले गए, थोड़े अरसे में दोबारा मालदार बन गए, कम नफे में कमा। हजरत मौला अली शेर खुदा करमल्ला ताला वजुल करीम दुर्रा लेकर, चाबुक लेकर कूफे के बाजार का दौरा करते और फरमाते, एक ग्रोह तुजार और ग्रुप ऑफ बिजनेसमैन, एक ग्रोह तुजार ए व्यापार करने वाला, अपना हक लो दूसरों का हक दो, सलामती में रहोगे और थोड़े नफे को मत ठुकराओ, फिर कसीर नफे से महरूम हो जाओगे। अरे ये वो फरमा रहे हैं जिनके बारे में मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं इल्म का शहर हूं, अली उसका दरवाजा है। इतना इल्म था अल्लाह पाक ने हज़रत मौला अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अता फरमाया, और आपने 3 बातें इरशाद फरमाई, अपना हक दो और दूसरा का हक दे दो, अपना लो दे दो, हक नहीं दबाओ किसी का। हमारे यहाँ हक दबा देते हैं, पैसा दबाई गए नंदा आए इन सच्ची बात, जेर खेन जा पैसा ना, जेर खेन जा पैसा केर बोले तो भैया भा, अल्लाह ताला इनके जेर खेन से बचाए। नहीं यार पैसा, अच्छा क्रेडिट कार्ड इस्तेमाल कर रहे हैं, डेबिट कार्ड इस्तेमाल कर रहे हैं, शॉपिंग हो रही है, हज और उमरे पर जा रहे हैं, सारा मतलब कि शादी ब्याह पर करोड़ रुपया खर्चा हो रहा है, मगर पैसा देने को नहीं है, उधार वापस करने का नहीं है, लोगों के पैसे ले ले कर ले ले कर बैठ गए, पैसे वापस नहीं करते, चेक बाउंस हो जाते हैं, चेक रिटर्न हो जाते हैं। आपको पता है सप्लायर के पैसे होते हैं, जो मेरा ख्याल है आप मेरे जानते होंगे, जो गारमेंट्स का काम करते, दीगर छोटे मोटे काम करते हैं,
सप्लायर के पैसे होते, यानी कि सबकी पेमेंटें करोड़ों में थोड़ी होती हैं। बाजों की पेमेंटें लाख डेढ़ लाख दो लाख रुपए की होती हैं, 20-25 हजार रुपये उसका नफा होता है, और आप उसकी पेमेंट रोक लेते हैं 5-10 हजार रुपये। एक एक आदमी से 10-10 हजार रुपये का नफा कमाना होता है, लाख सवा लाख रुपये से घर चलाना होता है। अब चार आदमी ने उसकी पेमेंट ही लोग, गरीब लोगों के पैसे रोक लेते हैं यार। बेचारे ने धागा सप्लाई किया है, बटन सप्लाई किया है, थैलियां सप्लाई की हैं, कोई छोटी मोटी चीज़ें सप्लाई की है, दे दो ना पैसे यार, दे दो ना पैसे यार, इतने धक्के खिलाते, यानी उसका हक नहीं देते यार। ऐसा भी थोड़ी है कि पैसे दबे हुए हैं, ठीक है नरमी करनी चाहिए, कर्ज दिया नरमी करनी चाहिए, लेकिन यार नजर आ रहा है यार कि इनके पास पैसे की कमी नहीं है, भंडार है पैसे का, साथ पुश्ते खावे इतना पैसा है। महंगाई इफेक्ट इनको भी करती है, मगर इनको कम इफेक्ट करती है। बेसिकली तो महंगाई मिडिल क्लास को ज्यादा इफेक्ट करती है, ये आपको ही पता होगा। गरीब आदमी तो अपना बेचारा गुर्बत में गुजारा कर रहा है, महंगाई ऑल ओवर इफेक्ट करती है। जैसे सर्दी आती है तो सबको लगती है, लेकिन जिसके पास गर्म कपड़े पहनने हैं उसको कम लगेगी, जिसके पास हीटर है उसको कम लगेगी, जिसके पास छोटे मोटे और कपड़े उसको कम लगेगी, जिसके पास 100 कपड़े कम है उसको ज्यादा लगेगी। तो महंगाई आज की हर एक को उसकी जो इफेक्ट है ना उसका अपना अपना रेशियो होगा। तो जो बिल्कुल मिडिल क्लास लोग होते हैं, जो भी शायद चैनल पर सुन रहे होंगे, यहां भी बैठे हुए होंगे, और शायद ये सोच भी रहे होंगे कि इनको सेठी के को समझाया तो सही यार, कैसा जा पैसा था, कैसा जा पैसा था वापस करो ना, ये सेठ है पैसा वापस नहीं करता, करोड़ों रुपए तो खाली मार्केट में देने के होते हैं इसके। सबका नहीं बोलता, अच्छे लोग भी हैं, अच्छे लोग भी हैं, अच्छे व्यापारी भी हैं, नेक व्यापारी भी हैं, ऐसे व्यापारी भी है इंशाल्लाह ताला, जैसे अच्छे नेक और ईमानदार व्यापारी और दयानतदार व्यापारी, इंशाल्लाह इनका हशर कयामत के दिन अंबिया और शोहदा के साथ होगा इंशाल्लाह। तो हम जो कारोबार करते हैं ना, इसके लिए ये जरूरी है कि जो मैंने आपको 2-3 बातें बताई, हजरत मौला अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का भी मैंने आपको इरशाद बताया कि लोगों का अगर आपके पास हक है, यानी लोगों की चीजें वापस करने की है, माल वापस करना है, पैसे वापस करने, और भी 10 चीजें होती है वापस करने, मुलाजिम का हक लेकर बैठ जाते हैं यार, मुलाजिम का हक दो, सिर्फ नौकरों का हक दो। मुलाजिम को भी चाहिए कि अपना काम पूरा करे, जो नौकरी करते हैं, हमारे बात का ये होता है कि नौकर भी काम पूरा नहीं करता, मुलाजिम भी थका देता है सेठ को, ऐसा ये शायद हो सकता है बात, मुलाजिम भी सुन रहे हैं, एम्प्लॉयज होते हैं वो भी साहब सेठ को थका देते हैं, सेठ भी तंग आ जाता है यार, क्या करूँ इसका, नमाज के लिए जाता है फिर आता है फिर बोलता है बाथरूम में जाना है, फिर आता है फिर बोलता है कि खाने के लिए जाना है, फिर आता है फिर बोलता है फलां काम के लिए जाना है, 6-6 दफा तो बेचारा आना जाना करता है, मेरा काम कब करेगा, टाइम पर आता नहीं है, टाइम पर जाता नहीं है, एक काम के लिए भेजता हूँ तो वापस आता है तो बोलता है पेट्रोल खत्म हो गया तो पंचर हो गया था, तो इधर उधर के बहाने करता रहता है, मुलाजिम भी बातों का थका देते हैं सेठों को। लेकिन चलो अगर वो नहीं समझ में आता, मुलाजिम आपका नहीं समझ में आता, आपको लगता है धोखा देता है, खुदा ना करता झूठ बोलता है, बद्दियानत है, अल्लाह ना करे, तो आप भाई उसे माजरत कर लो, किसी और को मुलाजिम रख लो, लेकिन हक तो दबाने की उसकी भी इजाजत नहीं है ना, कि आप उसका हक दबा लो, उसकी सैलरी दबा लो, जरूरत के बाद काम आए इंशाल्लाह ताला। आप इस तरह तिजारत करेंगे, इस तरह व्यापार करेंगे, ईमानदारी के साथ करेंगे, और ये जो मैंने जो आपको बेसिक फार्मूला बताया ना, हदीस पाक का जो एक उसूल है, हदीस पाक में जो हमें इरशाद फरमाया गया, मोमिन वो जो अपने लिए पसंद करता अपने भाई के लिए वही पसंद करता, मेरे प्यारे इस्लामी भाई जो उसको पकड़ ले, दुनिया भर के मुसलमान इसको पकड़ लें, मोमिन वो है जो अपने लिए पसंद करता है अपने भाई के लिए। अब आप इसको समझते जाएं, आप किसी दुकान पर जाएं, आपको ये पसंद होगा कि आपको कोई मिलावट वाला माल दे, आप पसंद करेंगे, आप पसंद करेंगे हाँ या ना, आप अपने लिए पसंद नहीं करेंगे ना कि आपको कोई मिला। मोमिन वो जो अपने लिए पसंद करता है अपने भाई के लिए, तो आप यही चीज अपने भाई के लिए भी सोचेंगे कि मैं किसी भाई को भी मिलावट वाला माल नहीं दूंगा, क्योंकि मैं खुद अपने लिए पसंद नहीं करता। आप चाहेंगे कि सस्ती चीज आपको महंगी करके बेच दे, दूसरों के लिए भी नहीं चाहेंगे। आप चाहेंगे कि हमें मतलब के एक नंबर का बोल के 2 नंबर की चीज दे दे, ये भी नहीं चाहेंगे आप। अब ये भी नहीं चाहेंगे कि यार मतलब के जो भी इस मामले में आप गौर करते जाएंगे, क्या मतलब कि किसी को उधार दिया और आप ये चाहेंगे यार मेरा पैसा दबा ले, नहीं चाहेंगे। तो जो मोमिन जो अपने लिए पसंद करता अपने भाई के लिए वही पसंद करता है। अगर हमने इंशाल्लाह ताला इस तरह काम किया, इस तरह कारोबार किया, लोगों के हक अदा किए,
लोगों के कर्जे वापस कर दिए। इंशाल्लाह मार्केट में जो पैसा फंस जाता है ना, दुनिया भर में जो इकोनॉमिकली क्राइसिस आते हैं ना, इकोनॉमिकली क्राइसिस जितने वर्ल्ड वाइड आते हैं, मैंने कुछ थोड़ी बहुत किताबें इस तरह की देखी हैं, क्योंकि जिंदगी का एक हिस्सा कारोबार करने में गुजरा है मेरा। तो जो भी इकोनॉमिकली क्राइसिस आते हैं ना, माशी क्राइसिस इसको बोलते हैं, इसको माशी बोहरान बोलते हैं। इसकी एक बुनियादी वजह यह होती है कि पैसा फंस जाता है, जिसकी एक वजह सूद भी है। सूद की वजह से भी मार्केट, क्योंकि दुनिया में इस पर इंटरेस्ट का काम ज्यादा है, बदकिस्मती के साथ एक बड़ा काम इंटरेस्ट का है। सूद की वजह से भी जो मईशत दुनिया में बर्बाद होती है ना, इसकी एक वजह इंटरेस्ट है। वाई? क्योंकि सूद पैसे पर मिलता है ना, तो लोग माल नहीं पैसा जमा करते हैं कि पैसों ऊनो तो उधार डीना है ने सूद मिलनू, बराबर है। लोग यही पैसा उठाकर इदारों में जमा करवा देते हैं और वहां से सूद लेते हैं, तो पैसा कहां चला गया? इदारों में। इदारों ने दे दिया उधार में, वहां से ले लिया सूद। तो सूद पर सूद, सूद पर सूद, सूद पर सूद चलता है। और पैसा जो है ना, रुपया, इसको हम कैसे कहते हैं, लिक्विड मनी, जो लिक्विड है ना वो आपका स्टक हो जाता है, उसकी जखीरा अंदोजी हो जाती है। और जब पैसा जखीरा हो जाए ना, तो मार्केट से पैसा खत्म हो जाता है। यानी आप देखिए कि लोगों के पास कारोबार है, पैसा नहीं है, हाथ में पैसा नहीं होता, पैसा कहां चला गया, नोटें कहां चली गई, लिक्विड कहां चला गया, तो पता चलेगा ये इदारों में और लोगों के घरों में फंस गया है, क्योंकि इससे इंटरेस्ट आ रहा है, सूद आ रहा है। सूद हराम है, अल्लाह से ऐलान जंग है। अगर इससे बंदा निकल जाने, आप उधार भी कर्जा भी लेने जाओ तो बगैर सूद पे कर्जा तक नहीं मिलता यार। हालांकि कर्जा देना सवाब है, कर्जा माफ कर देना सवाब है। मेरे आका इमाम आजम रहमतुल्लाह ताला अलैह कसरत से कर्जा दिया करते थे, कर्जा भी देते थे और कर्जा माफ कर देते थे अपने। तो कर्जा देवे तो माजल्ला, आज तो बगैर सूद के कर्जा देता कौन है, कितना इंटरेस्ट देगा? बोलने में भी शर्म नहीं आती यार, बेशर्म लोग हैं। मैं मुसलमानों की बात कर रहा हूं, मुसलमान को तो पता है सूद हराम है। अब इसका रिबा, सूद, इसका इंटरेस्ट नाम रखो, इसका कोई भी, इसका 10 नाम रख दिए, जैसे रिश्वतों के नाम 10 रख दिए, रिश्वतों के भी नाम बदल बदल के लेते हैं, सूद के नाम भी बदल बदल के ले रहे होते हैं, मगर अल्लाह को तो सब पता है ना कि ये सूद खा रहा है, रिश्वत खा रहा है, क्या खा रहा है। नतीजा ये निकलता है कि हमारी मार्केट खत्म हो जाती है। मेरे, मैं बिजनेस कम्युनिटी से रिक्वेस्ट कर रहा हूं, तमाम ऑल ओवर द वर्ल्ड बिजनेस कम्युनिटी से रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आप मार्केट से इस तरह की जो फाइनेंशियली क्राइसिस है, अगर इससे निकलना चाहते हैं ना, तो अपने कारोबार में ईमानदारी लेकर आए, बस ऑनेस्टी लेकर आए, ऑनेस्टी, और लोगों के साथ अच्छा बर्ताव करें। गरीब आया, इसको थोड़ा दे, आप सदका खैरा तो निकालते हो ना, तो गरीब को सस्ता बेच दो, यही सोच करके यार इतना परसेंटेज हमको सस्ता बेचना है। और अगर अल्लाह की रहमत से कोई सैयद आ जाए, सरकार की आल आ जाए, नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की कोई औलाद आ जाए, सैयद आ जाए, सादात आ जाए, उसको फ्री में उसको यूं ही दे दो यार कि अपने नाना से मेरी शफात करवा देना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तुम सैयद है, तुम्हारे नाना का तो सदका खा रहे हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो सदका खाते हैं यार, जो मिलता है इन्हीं के सदके तो मिल रहा है। कौन देता है? देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। अब ये करे कौन? बेवा हैं, मिस्कीन हैं, यतीम हैं, परेशान हाल हैं। मैं तो कहता रहता हूं हमारे व्यापारी को, और ये जो बड़े मतलब जिनको अल्लाह ताला नवाजा है, मेरी एक ऑब्जर्वेशन है, मैं नहीं कहता 100% सही होगी, मगर हर बड़ी फैमिली में, बड़ा कुंबा होता है ना, हर बड़े खानदान में कोई ना कोई एक दो खाते पीते लोग जरूर होते हैं। जनरल बात कर रहा हूं मैं, होते हैं, को मामा खाता पीता होता है, तो चचा खाता पीता होता है, तो कोई ना कोई अल्लाह ताला उनको नवाजा होता है ना। अगर वो भी अपने खानदान को सिर्फ संभाल लेना, जो गरीब है खानदान के, तो भी यकीन माने गुर्बत कितनी खत्म हो जाए। और अगर जकात पूरी दें तो इंशाल्लाह ताला गुर्बत का नाम मिट जाएगा। मुझे नहीं पता यहां का, बांग्लादेश का, लेकिन अगर बांग्लादेश में भी पूरी जकात दी जाए ना, मुसलमान पूरी 100% जकात निकाले बांग्लादेश, जो मैं 2-3 दिन हुए मैं यहां पर, मेरे को लगा है कि हाँ बांग्लादेश में है, अगर यहां के ताजिर भी, जो मुझे लग रहा है, अगर अपनी 100% जकात निकाले बांग्लादेश की, और बांग्लादेश के जो गरीब मुस्तहक मुसलमान है, इन तक जकात पहुंचा देना, तो बांग्लादेश से भी गुर्बत खत्म हो जाएगी। मेरी अपने को लगता है कि ऐसा है,
पता नहीं अब आप इसको इत्तेफाक करेंगे नहीं करेंगे, एग्री करते हैं आप, है ना? इसका मतलब क्या है यार कि जक़ात भी पूरी नहीं निकालते हम लोग? क्योंकि ये तो अल्लाह को ही पता है कि आप पर जक़ात कितनी फर्ज है, आप तो रोते हो बस खाली धंधों ने। कभी बोलने के लिए गए हो धंधो बहुत सारो दी रही है? कभी किसी को ये कहते सुनते कम है यार? अल्लाह शुक्र है बहुत सारो धंधो दी हो जडे उन्होंने रूनू जाए रूनू धूण लगे लो है धंधों ने व्यापार ने। हालांकि यकीन मानो कमा के थक गए, कमरे टेढ़ी हो गई, बैंक का बैंक भर गया, प्लॉट के प्लॉट ले लिए, जायदादों की जायदादें ले ली, बिल्डिंगें खड़ी कर दी, फिर भी आखिर में यार व्यापार आजकल नहीं यार, वो बंदो आजकल थदो ली रही है। अरे भाई अल्लाह जो शुक्र अदा करो, अल्लाह जो शुक्र अदा करो, अल्लाह पाक इतो नवाजी है, तेरे टाइम खेजो मिले तो कपड़ा पेरेला कपड़ा मिले लाए, घर ला छत मिले ली है, अल्लाह जो शुक्र है चारों तरफ घर पे किचन आए ना, तो किचन में मतलब डब्बे या डब्बा भरेला भी आई, वो महीने जो राशन पांचे घर में पियो है, तेरे महीने राशन घर में पियो है, ये बात भी गाल है यार, व्यापार ने यार धंधो ने यार। हालांकि पूरे महीने धंधो अकड़े हफ्ते में थी वो, पूरे महीने जो कम अल्लाह पाक रीडो डी नहीं कि अकड़े हफ्ते के अंदर बोचा डीलू करी गई, बोचा धंधा थी गया, बोचा सौदा थी गया, अच्छी हुआ पूरे महीने जो हाँ माड़ो ही ना करे यार, पूरे महीने पाने अल्लाह पाक बोचा डी में डी नहीं है, अल्लाह जी राम मदरी काफले में ली विनो थे, पर निकी या कम करने में लगी नो था ना, वो अगले डी बिहारी अच्छी ने वेना है, आज व्यापार ने थी रही हो, आज घाक ने चीना ना, अल्लाह पाक कहा जाएंगे चार घाक मोकली डी नहीं, जो अकड़े महीने में इतना वाला अकड़े डी में डी नहीं, उनसे शुक्र अदा नहीं करो। प्यारे इस्लामी भाइयों, अल्लाह का शुक्र अदा करने की आदत पैदा करें। अल्लाह तेरा शुक्र है, तेरा करम है कि तूने हमारे हाथ को ऐसे रखा ऐसे नहीं रखा, अल्लाह दीन वालों रखी है, अल्लाह गिनर वालों ने रखी यार, ये अल्लाह जो किडो वडो करम है, किड्डी वडी अल्लाह जी नेमत है, कितरो अल्लाह जो एहसान है कि अल्लाह पाक दीन वालों रखी है, पाक दीन वारा हूं पर मंगन वारा नहीं हूं, अल्लाह पाक पांके पोते जात की सेवा कोई मोहताज ना करे, अल्लाह अपनी जात की सेवा हमें किसी का मोहताज ना करे, शुक्र अदा करने की आदत बनाए, क्योंकि जो अल्लाह की नेमत का शुक्र अदा करेगा अल्लाह पाक उसके उस पर भी नेमतें और बढ़ाएगा। लेकिन शक्कर तुम लजीदन्नको, तुम अल्लाह की नेमत का जो शुक्र अदा करता है, खुलासा जो यही है ये कुरान की आयत जो कुरसो है, ये खुलासा यही है कि जो अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा करता है अल्लाह पाक उस पर अपनी नेमतें और बढ़ा देता है। मगर ना रून धूण लगे लो है, ने व्यापार ने धंधो ने सन्नाटो है बाजार में, बात हली ना सन्नाट हुआ था, अल्लाह जी राम में सफर करी ना, नमाज लेने विनो इबादत नहीं करनी, मस्जिद में नमाज नहीं पढ़नी, जमा से नमाज नहीं पढ़नी हो, दरवाजे से नजर लगाने बैठे हो, गा कचनू गा कचनू गा कचनू गा कचनू अरे गा कड़े अचनो, पांचों काम ये है, हमारा काम ये कि हम रोजगार के लिए इंतजाम करें, कोई ना कोई कारोबार शुरू करें, नौकरी करें, अल्लाह पाक उस दिन की रोजी हमारी झोली में डाल देगा। कोई भी शख्स अपनी मुकद्दर से ज्यादा रोजी नहीं कमा सकता और रोजी बंद हो नहीं सकती। जिस दिन आपकी मेरे यहां रिस्क बंद हो गया ना, रोजी बंद हो गई, उस दिन हम कब्र में होंगे। जब तक जिंदा है ना रिस्क है, ये नहीं हो सकता कि हम जिंदा रहे और हमारा रिस्क बंद हो जाए। आपने देखा होगा कई लोग वेंटिलेटर पर होते, याद है कुछ लोग याद है वेंटिलेटर पर होते, उनको ऑक्सीजन जा रहा होता है, ग्लूकोज जा रहा होता है, उनके अंदर चीजें जा रही होती है ना, एक इंजेक्शन जा रहा होता है, दवाइयां जा रही होती है, राइट? ये इनको रिस्क है जो मिल रहा है, ये रिस्क जिस दिन खत्म हो जाएगा ना इनका, ये रिस्क भी वेंटिलेटर लगा हुआ होगा, वो इंतकाल कर चुका होगा, उनका रिस्क पूरा हो गया। हमारा जिस दिन रिस्क पूरा हो जाएगा ना, उस दिन हम कब्र में होंगे, और हमारा रिस्क हमारी पैदाइश से पहले लिख दिया गया है, हम वैसे ही रोना धोना कर रहे होते हैं। अल्लाह पाक का शुक्र अदा करें। मैं तमाम कारोबारी लोगों से अर्ज करता हूं, जो भी व्यापार करते हैं, बिजनेस करते हैं, प्रोफेशनल कोई ना कोई आपका है, अल्लाह ने कोई रोजगार तो दिया है ना, वे ऑफ अर्निंग तो तकरीबन हर एक का कुछ ना कुछ होता, कम या ज्यादा। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, अल्लाह पाक का शुक्र अदा करें। अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्लाह पाक तेरा शुक्र है। आप अपने से नीचे वाले को तो देखो यार, उसको चाहिए वो अपने नीचे, इतना शरीयत का खूबसूरत मदनी फूल है, कितनी खूबसूरत शरीयत ने हमारी रहनुमाई की है कि दुनिया के मामले में अपने से नीचे वाले को देखो और दीन के मामले में अपने से ऊपर वाले को देखो। ये खूबसूरत तालीम है हमारी शरीयत की, इस्लाम और दीन की, कि दुनिया के मामले में अपने से नीचे वाले को देखो कि वो कितना परेशान है, वो देखे कि वो नीचे वाला कितना परेशान है, वो तो इसको हर वक्त
अल्लाह का शुक्र करने की नेमत मिलेगी, वो शुक्र की तरफ जाएगा। अदरवाइज अल्लाह ना करे कि ना शुक्री की वजह से जो है वो भी हमारे यहाँ से चला जाए। तो अल्लाह पाक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। मेरी बिजनेस कम्युनिटी से एक और रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ कारोबार करने का इस्लामी तरीका ये ज़रूर सीख लें। हम लोग कारोबार अपने फैमिली से सीखते हैं, जो वालिद साहब करते थे हमने भी किया, या जो देखा मार्केट ट्रेंड मार्केट प्रैक्टिस हमने वो कारोबार कर लिया। हमारी डील भी ऐसी है, हमारे कॉन्ट्रैक्ट भी इसी तरह के हैं, हमारे टर्म्स एंड कंडीशन भी इसी तरह की हैं, हमारा तकरीबन डॉक्यूमेंटेशन का और जो हमारा वे ऑफ डीलिंग है वो मार्केट प्रैक्टिस के ऊपर डिपेंड कर रहा होता, राइट। लेकिन क्या ये मार्केट प्रैक्टिस ड्यू टू शरिया है? क्या ये शरीयत के मुताबिक है? डेफिनेटली एक मुसलमान को ये बात समझने की लाजमी ज़रूरत है, उसको समझना पड़ेगा कि मैं जो डील कर रहा हूँ, मैं जो सौदा कर रहा हूँ, मैं जो कारोबार कर रहा हूँ, मैं जो बिजनेस कर रहा हूँ, मेरा जो टर्नओवर है, मेरी जो मतलब कि आना जाना है, आमदनी का जरिया है, ये मेरी शरीयत के मुताबिक है या नहीं है। इससे पहले कि कब्र में जाकर पता चले कि मैं हराम खा रहा था, अल्लाह ना करे मैं नाजायज़ कारोबार कर रहा था, आपको लगेगा कि मैं झूठ थोड़ी बोलता हूँ। तो भाई खाली झूठ बोलने से ही थोड़ी आमदनी हराम हो जाती है, और 10 चीज़ें जिससे आमदनी हराम हो सकती है, सीखना पड़ेगा। पाक होकर धोखा ना थाड़ी हो, अल्लाह आपको सलामत रहकर धोखा ना दे। इसके अलावा भी तो और तरीके हैं जो बंदा मतलब के करता है। तो मेरा आप सबसे टोटल बिजनेस कम्युनिटी से रिक्वेस्ट है कि आप बोलेगे यार किन से पूछूं, खैर बता लो आपको, मैं दावत इस्लामी वाला हूँ, मैं इंशाल्लाह आपको दारुल इफ्ताह अहले सुन्नत का बता सकता हूँ। हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह मुफ्तियान कराम का बोर्ड बैठा हुआ, पूरा ईमेल सर्विस है हमारी, ईमेल के जरिए आपको इंशाल्लाह ताला मिल। मदनी चैनल पर तो वैसे ही तिजारत पर बाकत प्रोग्राम आता है ना, लेकिन डेफिनेटली आपकी अपने इश्यूज़ होंगे। इसी तरह मैं ज़कात के ताल्लुक से आपको मशवरा दूंगा। जैसे अभी थोड़ी देर पहले ज़कात की बात हुई, हमारे साथ प्रॉब्लम ये है, पाँच मेमनी मकड़ी गालेंगे समझाए थे, पांचों मसलो ये है कि पाँच लकड़ी चोपड़ी है, चोपड़ी उस चोपड़ी में लिखे लो कि बापा कितने के कितनी जकात देना हुआ, पर जक़ात के भी जक़ात चुताई। मैं मनियो कि बापा पेन है किंगे कितनी जकात देना हुआ, ये पांचों ने लिखे लो है, वहीं चोपड़ी कटूता है नहीं जक़ात लिखेगी नोता है, इनके त्री लीडियो आने वो जक़ात तो मुस्तहिक रियो कि नहीं रियो, ये पहली गाल। बीजी गाल कि आया ई सजी जकात ही बने थी कि इनके अलावा भी कोई जकात आई, ई पंखे खबर न थी हुए। तो मेरी आप सबसे दरखास्त है कि मेहरबानी करके अपनी जकात की कैलकुलेशन कर लें, ये फर्ज है। अल्लाह पाक का शुक्र अदा करें कि इसने जकात देने वाला बनाया, जकात लेने वाला नहीं बनाया। और जकात ना देने और जकात पूरी ना देने की वजह से कहीं अल्लाह पाक जकात लेने वाला ना बना दे, मैं डरा रहा हूं आपको। अल्लाह पाक आफियत दे, अल्लाह जवाल नेमत से बचाए, लेकिन ये मैं डरा रहा हूँ। लोग कहते यार थरकाया होता, एक तो मुसीबत है पर थरकू न था, आसा था थरकाए होता है और कौन थरके न थी, अरे की न तो थे न तो मुझे पता है जक़ात देने वाले जक़ात लेने वाले बने, मुझे पता है किस तरह रातों रात पूरा एम्पायर खत्म हो गया, मैं जानता हूं उनको, डेफिनेटली मैं जानता हूं, मुझे पता है, मैं नाम से जानता हूं। अरे इतने बार हज करी गिनना है, अरे भाई कर लो हज फर्ज हो गया, इतने बार करी गिनना है, आते साल गरीब हो गया, वो मकरूज हो गया, इसके बाद पैसा नहीं रहा कि हज कर सके। कितने ऐसे हैं कि जिन पर हज फर्ज है, साहिब इस्तात हैं, शराइन उन पर हज फर्ज हो चुका है, नहीं करते। मेरी तो अक्ल काम नहीं करती, हज फर्ज हो गया और आप हज नहीं कर रहे। गरीब आदमी रुपया रुपया जमा करके हज पे जा रहा है, 70-70 साल के से 60-60 साल के रुपया रुपया जमा करके बोलते हैं हज लेवेन हुए, हज पे जाएंगे। और इनमें से कई ऐसे जिनको अल्लाह ताला ने नवाजा है, उमरा करेंगे, ये भी मैं आपको बता दूं, कई ऐसे जिन्होंने उमरे किए हैं, हाँ वासा मुख्यमंत्री नाड़ी गिनी आयो उमरों के लिए, अरे हा हज फर्ज थी हुआ मत है, हज तो फर्ज है मुख्यमंत्री नाड़ी गिनी आयो मुझा भा हज फर्ज थी हुआ है, उमरा नफल है, हज फर्ज है,
आप उमरा करके समझते कि हज फर्ज नहीं रहा होगा, ऐसा नहीं है। जिस पर हज फर्ज है उस पर हज फर्ज है। हदीस पाक में है कि जिस पर मतलब जिस पर हज फर्ज है और वो हज ना करे तो आका फरमाते इस बात की कोई परवाह नहीं कि वो यहूदी होकर मरता है कि ईसाई होकर मरता है। अरे ईमान की बर्बादी का सबब बन सकता है हज फर्ज होने के बावजूद हज ना करना। मैं जस्ट एक मतलब कि चिटागांग में मौजूद जो जमा है उनको सिर्फ नहीं कह रहा मैं, तो मैं लास्ट टाइम मैं यूरोप के चंद मुल्कों में गया, मैं यूके में भी जाके मैंने देखा, इसके अलावा दुनिया के कई मुल्कों में मेरा जाना दावत इस्लामी के दीनी कामों के लिए होता है। मुझे पता है मेरे प्यारे साहब भाइयों, अल्लाह ने दिया है, हज नहीं करते यार, अक्ल काम नहीं करती मेरे को तो यार, आप हज नहीं करते। नौ ज़िलहिज्जा को अरफात का मैदान एहराम बांध के बंदा वहां पहुंचे, ऐसा हो गया कि जैसे कि आज ही माँ के पेट से पैदा हुआ है। अल्लाह सारे गुनाह बख्श देता है। मुज़दलिफा का वकूफ मिल जाए तो सारे हुकूकुल इबाद अल्लाह माफ करवा देता है यार, रहमत है उसकी। वहां हुकूकुल्लाह माफ होने का वादा है, वहां हुकूकुल इबाद माफ करवाने का वादा है, मगर ये कौम हज नहीं करती। तो अगर हज फर्ज है, अब ठीक है, अगर मिसाल के तौर पर डॉक्यूमेंटेशन का प्रॉब्लम है, एप्लीकेशन का प्रॉब्लम है, रूल्स का प्रॉब्लम है, आप आए तो सही मैदान में, शरी मसला तो पूछे मेरे लिए क्या हुक्म है, लेकिन डेफिनेट करे तो सही है। मुझे यहां आकर पता चला, मैं तो यहां देखता हूं हमारे बंगाली इस्लाम भाई से मिलता हूं, ऐसा मदीने के लिए रोते हैं यार। इनको अभी बोल दो कि हज पे जाना है तो ये तो इधर खाली बेहोश बेहोश ना हो जावे खुशी के मारे। तो अल्लाह पाक हज भी कराए, पूरी ज़कात देने के अल्लाह तौफीक अता फरमाए। मेरी दरखास्त आए मदे से, मेहरबानी करो पोते ही ज़कात के कैलकुलेट करी गिनो। आई के सही बता रहा है कि समझ पाई नहीं, ऐसा खबर है कि जरे ऐसा कोई समझाए उन्हें जरे पोते ज़कात कैलकुलेट करिए ना, कितने कितने वर्जी ज़कात निकली है। हाँ पी सोचेंगे हाँ ज़कात की ना दीनी तक अपनी ना, अल्लाह जो अल्लाह जो हुक्म है दीनू आए। अब जो पिछली रह गई, मिसाल के तौर पर आप अगर कैलकुलेट करते हैं और पिछला पता चलता है कि यार देनी तो ज़कात 10 लाख थी, हमें तो हर साल 2 लाख देकर निकल जाता था, दे दी 2 लाख, दे दी 3 लाख, दे दी 4 लाख, दे दी। नहीं भाई, किसी के ऊपर 1 करोड़ ज़कात फर्ज हो गई, किसी के ऊपर 10 करोड़ की ज़कात फर्ज हो, किसी के ऊपर 12 करोड़ की ज़कात फर्ज, 1 अरब की ज़कात फर्ज होगी। भाई 1 अरब की भी अगर किसी के ऊपर ज़कात फर्ज है तो उसको अल्लाह ताला ने इतना माल दिया है तो 1 अरब की ज़कात फर्ज हुई ना, 2.5%। तो अल्लाह ने इतना दिया है तो फर्ज हुई है, ना होता तो थोड़ी होती। तो अल्लाह का शुक्र अदा करेगा, अल्लाह पाक ने इतना माल दिया कि मेरे पर इतनी ज़कात फर्ज हो गई है, अल्लाह तेरा शुक्र है, दे अल्लाह और देगा। इसी तरह नफली सदका दें, गरीबों को दें, मुस्तहकीन को दें, अल्लाह की राह में दें, रोजाना सदका निकालें। कि सदका बला सदके को नहीं फलांगती, जो बलाओं से बचना चाहते हैं उसको चाहिए कि वो सदका दिया करे अल्लाह की राह में, चले इसको भला मिलेगा, कारोबार में भी अल्लाह बरकत देगा। गरीबों की दुआएं आपके कारोबार में आनी चाहिए। मेरी बात समझने की कोशिश करें मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, मैं दुनिया भर के मुसलमानों से दरख्वास्त कर रहा हूं, अपने कारोबार में गरीबों की दुआएं मिलाएं, अपने कारोबार के अंदर बेवाओं की दुआएं मिलाएं, अपने कारोबार के अंदर मिस्कीन की दुआएं मिलाएं, अपने कारोबार के अंदर गुरबा की और मुस्तहकीन की दुआएं मिलाएं, कि वो आपकी दुकान से और आपके यहां से जाएं तो आपको दुआएं दे के जाएंगे, या अल्लाह इसका बेरा पार कर दे, मदद करे लोगों की, लोगों के काम आए। दुआएं बड़ी काम आती हैं, दुआएं बड़ी काम आती हैं, दुआएं निकाल देती हैं, कई फंसे हुए काम निकाल आते हैं, और जता ही नहीं किसी को, बता ही नहीं क्या वहीं करा तो है, इतनी बेवाएं जो पा घर लाई होता है। अरे भाई क्या जरूरत है बताने की यार, इतने गरीबे के पा खाओ खा रहा होता है, अरे भाई क्या जरूरत है बताने की, कितना करता हूं मैं, इतना करता हूं मैं, इतना करता हूं। हाँ आपको ऐसा लगता है कि यार आऊं जरा करो ना, कि कुछ करे ना, तो बोला यार ना यार हम भी करा था, हम भी करी। अब यहाँ क्या आपको एक मौका है बोलने का ना, कि मैं भी करता हूं आप भी कर लो, तरकीब दिला रहे हैं, उसको उभार रहे हैं, मोटिवेट कर रहे हैं। तो हो सकता है कि आप बोलो यार मैंने 50 का बोला तो 50 ये भी कर देगा, तो ये एक मौका था, इंशाल्लाह इसका सवाब मिलेगा। लेकिन इसे खाली खाली बोलना कि यार बस यही करूँ था, ऐसा हूँ करूँ था, ना सही भी करूँ था, ना हूँ भी करूँ था, इतना उमरा कराया था, ना इतने हज कराया था, ना इतने बेवा जी शादी कराई होता है, इतने गरीबे के खा रहा होता है, बगैर वजह के बताना। अल्लाह ने नेकी करने की तौफीक दी तो नेकी छुपाने की भी आदत पैदा करे ना, सवाब तो अल्लाह देगा ना। अल्लाह पाक अमल करने की तौफीक अता फरमाए, दुनिया और आखरत की भलाई अल्लाह पाक मुकद्दर करे। मेरी सबसे यही दरख्वास्त है कि नमाज की पाबंदी करें, नमाज का वक्त जो चाहता है आपके रिस्क में बरकत हो वो नमाज बाद जमात अदा करें।
आप एक दफा जमात के नमाज के पाबंद बन जाए, आपके रिस्क में बरकत ना हो तो मुझे कहिएगा। नमाज छोड़ने, जमात छोड़ने से अल्लाह पाक रिस्क से बरकत ले लेता है। अच्छा, बरकत आपको क्या? अब यार पागल घणो पैसो है, ये कितने पैसे वाले जो बोलते हैं कि यार समझ नहीं आती किधर रही उन्हें, तो यानी पैसा कहाँ चला जाता है पता नहीं चलता। अल्लाह पाक थोड़े में पूरा कर देता है ना, ये अल्लाह ने बरकत दी है। पहला पाए घर में ना अकड़ो इनू पकनो हुआ, कितना खाए गिनना हुआ, बोतल अकड़ो बोझाना खाए गिनना हुआ है। अल्लाह पाक अकड़े इन्हें में भी बरकत दी देना हुआ। अजय तेरे तेरे चाचा इना पकन था, मुर्गी थकी हुई ने पाना था थको, मुर्गी इना डीडी ने थकी हुई ने, ये खुश था भाई करी रहे साथ। अरे बरकत हली ने थी, बरकत का चला जाना इसको समझिए आप। झूठ बोलते हैं ना, झूठ बोलने से माल बिक जाता है, बरकत चली जाती है, बरकत का जाना समझे आप। इतना सब कुछ होगा मगर आपको लगेगा कुछ भी नहीं है, पूरा ही नहीं, और हमेशा शिकवा शिकायत रहेगी। और अल्लाह पाक ने जिस दिन आपके माल में बरकत दे दी ना, कम होगा मगर बड़े सुकून से होंगे आप, मजा आ रहा होगा। मेरा एक दोस्त होता है, अभी भी है, यकीन मानो उसकी आमदनी ना होने के बराबर है, बहुत कम आमदनी है। मैं उसको हमेशा कहता हूं तू घर कैसे चलाता, बोला इमरान अच्छा घर चलता है, इतना खुश रहता है वो। मैं समझ जाता हूं अल्लाह ने इसके रिस्क में बरकत दी है, अल्लाह ने इसके रिस्क में बरकत दी है। वह टेंशन फ्री आदमी है, मैं जानता हूं उसको, मेरा दोस्त है, टेंशन फ्री आदमी है, पैसा ज्यादा नहीं है मगर उसको देखकर रश्क आता है कि यार कितना टेंशन फ्री आदमी है। मतलब मारो पैसों हुए तो पची भी मारो लगे यार। वो एक मजहबी लोग चंदा लेने गए सेठ के पास, सेठ बेरा भी घणो चंदो डी ओछो, पहला बरकाय वधारे, काल अज्जा त्रोडी अज्जा चौथो डी अज्जा, वेपार गिरी ने भी नहीं तो सेठ बारह जी ने मिले तो चंदो गिने लावी ने तो सेठ अंदर में भी मोरे बरकाय तो। हालांकि चंदो गिनन वारो अल्लाह ला चंदो मंगी रियो, पोते ला तो मंगी नहीं रियो, दीन ला मंगी रियो, मस्जिद ला मंगी रियो, मदरसा ला मंगी, उनका तो मारू बारह होनी ने गिनी है। अच्छा तो जटे जी मेहरबानी तो आवे हैं, मैं सवाब डी लावे हैं, मगर ये ना अल्लाह एडा डी करे पांजला कि पा एडे मोरी जोड़ी कदर करो। केरू चंदो गिने लिया हजरत सेठ साहब उठे तो सेठ साहब गालू वालू करिया, इमें टेबलेट कटिया ताने वो चंदो मंगन वालों पूछे तो सर ही ना सेठ खैरियता है, गरीब के केर पूछे तो सेठ के पूछे है, सेठ खैरियता है टेबलेट खा रही आयो, अरे क्या करे पूरा करो ना राजो निंदर नहीं है जे करो सेठ जी राजो निंदर रहती है जे यार। हलो चंदो जो वीडियो गिनी ने निकलिया बारा आएंगे बता रहा, बारह निकलिया तो बारह रोड बनी रही हो, सड़क बने थी ना डामा डामा वाला बिछेला उन था तो ठक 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 मशीन थी घुर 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 ना डामर बनाई थी ने बजरी बनाई थी नूडा अकड़ो मजदूर ओ सीमेंट जी जो ना बोरी हुई थी कागज जी सीमेंट जी बोरी विछा नहीं मतलब मजे तो सुतु है तो चंदो मंगन मारा चंदो गिने लाया हो ना सेठ के गोली खाने निंदर लेती है ये ठक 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 लेती मशीन में गेड़ी निंदर रची रही है। निंदर किन भाव में मिलने, निंदर कोई भाव ना मेरे गोली खाने भी नहीं है ना अल्लाह जिंगे सारी सुकून की निंदर रीडी है किडी वडी नेमत है, किन पैसे से निंदर खरीदना है, सुकून की जिंदगी के अल्लाह पाक नसीब करे सुकून रात अल्लाह जी राह में दियो, अल्लाह जी राह में खर्च करो, गरीबी की मदद करो, सारा कम करो, नेक कम करो, कोई हक ना खाए गिनो, कोई जुल्म ना करी गिनो, कि कोई पाके दुआई उड़ी है, मुझी गाल समझी रही है भाई, अल्लाह पाक की रहमत तेरी वो पाके लोग दुआई उड़ी ना के बदुआई उड़ी, कि तरह व्यापार करने वाला ऐरा होता है जो बेचारा बदुआई की नहीं रहा, बदुआ किसी के नाल है। अगर आप अपने कारोबार को बरकत देना चाहते हैं, सुकून जिंदगी का चाहते हैं, तो आप किसी को बदुआ में ना, वो बदुआ ना दे आपको, आप दुआ वाला काम करें, और बिल्कुल दुआ वाला काम। और आप सोचे यार अभी भी सोचे, दुनिया भर के जो भी सुन रहे हैं सोचे कि मैंने जिंदगी में जितने भी कारोबार किए हैं आपको लगे यार इसलिए कारोबार, आज मेरे सामने बैठी बिजनेस कम्युनिटी ना तो डेफिनेटली जो मोटोपिक है मैं उसी के हिसाब से बात करूंगा ना, तो जो भी बिजनेस कम्युनिटी बैठी हुई है जहां जहां बैठे हुए प्लीज जस्ट वन टाइम सोचिए किस किस के पर जुल्म किया होगा कारोबार में, किस किस का माल किस किस का ज्यादती की होगी। आप बोला यार क्यों याद है, चलो एक सवाल है कैसे याद आएगा, अभी मैं पूछू किस किस के पास उधार है तुम्हारा तो आप बताओगे इन इन से पैसा मंगूता है,
कैसे याद आ जाएंगे जी? पैसा मंगनो याद अच्छे विनो ही आएंगे, जुलम याद नहीं अच्छा यार। कयामत जीडी जरे परचो मिलो तेरे खबर पुनी किन किन मत जुलम करिया हुए, क्यामत के दिन पता चलेगा किस किस पर जुलम किया था, तब क्या करेंगे? तो आप सोचिए, ऑल बिजनेस कम्युनिटी प्लीज थिंक, कितने लोगों मत पास जुलम ने ज्यादती करिया होना है, कितने मारों ने नौकरे ने मुलाजिम मत पास जुलम ने ज्यादती करिया होना है, कितनों के साथ हमने ये किया होगा? सोचिए, अनाज का कारोबार करने वाले, कपड़े का कारोबार करने वाले, गोल्ड का कारोबार करने वाले, बिल्डिंगें बनाने वाले, रियल एस्टेट का काम करने वाले, कमीशन एजेंट, 10 किस्म के लोग हैं। सोचिए बंदा, मैंने किस पर क्या ज्यादती की होगी, कितनों का हक खाया होगा? बस एक बार सोच लें, उसकी लिस्ट बना लें, सबके हक अदा कर दें, सबकी दुआएं ले लें। मैं एक वाक्य सुनाता रहता हूं, मैं एंड में दोबारा सुना देता हूं, चिटागोंग में बैठे हैं तो एक दोबारा सुना देता हूं, कई चंद दफा सुना है यह वाक्य मैंने। एक सेठ साहब के हाथ में दर्द नहीं जाता था, तो दुनिया भर से इलाज कराया, पैसा था, इलाज भी कराया, जहां जहां जा सकता था इलाज कराया, लेकिन अंदर इलाज कराए सेठ साहब, अत जो दर्द मेरी ना लियो तीन कड़े मत आमी लुटे यो बाबा उठे रूहानी इलाज कराया थी सके, तो अत जो दर्द हली वो बाबा सारो मारो इलाज इन जो इलाज हलो वो दम करनो हो कि तावीज वगैरह डीडी न हो तो सही थी नो मारो। हाँ वो इलाज कराए उठा भी फर्क ना पियो, फर्क ना पियो ना पियो ना पियो ना पियो, हाँ दर्द वधनूज भी हो, हाँ वो जो जो रूहानी इलाज करना वो उन्हें भी समझ ना पे रही भी कि गुरु आए क्यारे बैठे बैठे उन्हें गुरु जरा हिम्मत करिया ना। वैसे वड्डे मारू से गाल करना आसान न तो, वैसे पैसे वाले के समझानू भी आसान न तो हो, पैसे वालों हो वो अहदेदार हो जरा ही थोड़ो ही मान सम्मान वालों मारो देखे समझानू आसान न तो हो, समझो तो बदे से बदे अकल में नाऊ जी बदे जो न तो हो जनरल गाल कराते हम। हाँ बाबा बुजुर्ग रुचि आएंगे समझाया किया करो हिम्मत करी, हिम्मत करो करी कि आओ आज इलाज करने में कोशिश तो करूँ मियाँ फर्क नहीं पै रही हो, आज जरा पोते वासे जिंदगी में जाको ना, कोई ऐसा कोई जुल्म ने ज्यादती तो नहीं करिया ये चुई तो हो तो मत साओ लाल पीलो थी गो, तो उसे अगर फर्क न तो हो तो उसे इलाज न तो होते ताने तो मुझे मत बोला रही है ये मत बुर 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 करी ना हली गो वो बेचारो करो करनो रूहानी इलाज वालों वो तो जो बोलने वो बोलेगी नहीं। थोड़े टाइम के बाद वो बाबा के डाउनी रहो वो तारा सामने से वो मारू अच्छी रहो अथ अथ सही है सही थी अच्छी न मारू के चौथो कभी और खे ये भा केर याद है तो रहो अथ मुझे खर हाँ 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 माशाला सही थी हाँ सही थी अलो अल्लाह शुक्र है आए पूछो तो सही की सही थी हाँ मुझे की हिम्मत थी पूछे जी पहला बोली ने फंसाई हो तो पूछी अच्छा भा की सही थी क्या वहां के तो वो गालियों कड़ी न हली हुए हाँ घड़े नहीं ना सोचो क्या सोचने में कड़ो बांधो है सोचो सोचने सोचने हली हुए जब हम जो बंगलो बना हुआ है कोठी बना हुआ है वो बीजो प्लॉट जो हुआ ना जिन्हें बंगलो बने जैसा कॉर्नर प्लॉट खाली हो मुझे वो मन थी हो गई कॉर्नर प्लॉट अगर मैं मुड़ी रहे ना तो थ्री साइड कॉर्नर थी उन चीख थी उनने यार मजा आ नहीं। हाँ वो प्लॉट वकड़े बेवा जाओ हाँ उनके गिने लगे ई रीरी ना ये जीना बच्चा नंडा इन बड़ा थी ना देने के कम अचनो हाँ मिजी हाँ समझ ना आते कि प्लॉट खपे खपे पैसा हुआ तो हूँ एडा उडा से हथ पग मारी डॉक्यूमेंट वॉक्यूमेंट बनाई प्लॉट तो मिजो तो कम चालू कराई दिनों मैंने प्लॉट तो कब्जो करी गो ही सीधी गाल है। हाँ ये जैसे मजदूर कम करना चालू करिया तो इमें ये आउ नारनो है कि बैडी अचनी भी ने आ तुप्पार भी पड़ी ने कि बोली ने हली भी नहीं आऊँ छुपी छुपी ने नारनो है आ सामने ना अचनो है मिके लगियो क्या की वो है कि ना हो लगे तो ये बेवा जी दुआ बदुआ लगी है मिके ता उनकी गोतुम कि बैडी किडाई खबर पी के बेशेर हली हुई है तो उड़ा पूछी है इनसे राबतो थियो तो आएंगे पूछोगे तुम क्या ओरखे तो तुके क्यों भूलनीस तू तो यतीम में जो माल खाते हैं तू तो बेवा जो माल खाते हैं
तो क्या की पुलिस आ दिया जो तू अत्तू पानी पाने करो करने में चाहो अल्लाह से दुआ करनी भी इसके या अल्लाह मुझे में ताकत ने तुझे में ताकत है तू ताकतवर हो यहां तू जो पोते ताकत से मुझे माल खादी है तू इंजे हथ के जाया कर आओ बदुआ करे भी तुझे हथला गड़ी ने तो जी भाई ये बदे पैसा ने बदे गिन ये बदे चीज तू की दिया तो मेहरबानी कर मैं क्या माफ करी दे ने मुझे दुआ करी दे अल्लाह मुझे दत खत्म करी दे और वो तकलीफ में यहाँ बैठी के रे माओ ने दुआ करी दी नहीं कि अल्लाह इन जत के सही करी दे अजू बैठी हत नीचे ना हुआ कुछ दर्द ली हो एना कितना पांच सात वाक्य थी ना होना मैं पा सोचू के पा किंजे किंजे मत अल्लाह ना करे को ज्यादती करी आवे ना अल्लाह पाक पंखे बस पांजा गुनाह माफ करी दिए अल्लाह करे के पा कोई जुल्म जुल्म अंधेरे में है जुल्म से थी सके तो अल्लाह ना करे ईमान बर्बाद थी उन्हें तो बस बद्दुआ से मैं दुनिया भर के मुसलमानों को दुनिया भर के लोगों को अर्ज करता हूँ मेरे प्यारे इस्लाम भाइयों बद्दुआ से डरो यार जुल्म से डरे ज्यादती ना करे माफी मांगने की तो ऐसी आदत बना ले माफ कर दो माफ कर दो माफ कर दो आप भी तंग आ जाओ यार कितनी माफी मांगोगे मुझे पीर साहब ना अमीर सुन्नत और नारू में इतना माफी मंगिया करता है इतनी माफी मंगिया करता कड़े कड़े लगे तो अरे खुद पोते चुनता कि हाँ मुझे घर बच्चे जी माँ से इतनी बार माफी मांगू मैं कह चौथी कि कहीं करो माफी मंगिया करो था अब पा मत बैठी से कड़े माफी मांगना है पाता ये था मथे चढ़ी बिन्नी तो खुले मथे चढ़नी भाई आए माफी मांगो सारो किरदार अदा करो खुले मथे चढ़ने बैठी मत भी जुल्म करता बच्चे मत भी जुल्म करता अँ और तू पोते मारे मत जुल्म कर दियो ये भी कयामत चीरी कुरो जवाब दियो कि जो पोते शोर मत जुल्म कर दियो ज्यादती कर दियो इंजे सत्ता इन थी कुरो कुरो नहीं करन कितनी बैड़ी एरी जो जालिमीन मैं कितना माड़ू एर जो जालिमीन यानी माड़ू बैड़ी अकड़े बे मत जुल्म कर दा यार शादी शादी शुदा है अरे भाई इंजेला थोड़ी को शादी करिया अकड़े बे मत जुल्म करना है तो अभी आप एक दूसरे पर जुल्म करने के लिए तो हमने शादी नहीं की थी ना माफी मांग लो अपनी बीवी से बीवी को चाहे अपने शोर से माफी मांग ले ठीक अगर नहीं बात मेरी समझ में आती खुदा ना कहता अगर जुल्म करते करते मर गए कयामत के दिन क्या जवाब दोगे अपने रब के बारगाह में जब अल्लाह ताला मजलूम को उसका हक दिलाएगा वो पैसा कब थोड़ी इतना आई खबर है जालिम की नेकियां जो है ना वो मजलूम को दी जाएंगी जालिम की नेकियां मजलूम को दी जाएंगी फिर भी हिसाब पूरा नहीं हुआ तो मजलूम के गुनाह जालिम के सर डाले जाएंगे कयामत जो हिसाब एड़ो है अल्लाह की पना इधर पैसा नहीं है दुनिया नहीं बात मैं इधर यूं कर लूंगा ना मैं इधर यूं कर लूंगा तो मैं सबको देख लूंगा दुनिया जी दुनिया की जिंदगी में हमने समझा कि ये बदले लेना और ये इंतकाम लेना और ये जुल्म करना और ये सताना ये सब हम दुनिया की जिंदगी की बातें करते हैं रूह निकलने में एक मिनट नहीं लगेगी फिर क्या करेंगे कौन सा कारोबार कौन सी तिजारत कौन सी मतलब कि आपकी ये सारी जिंदगी के झंबेले आपको काम आई है रूह निकल गई सब खत्म हो गया अब हमें और हमारे अमाल है हमें और हमारी कब्र है क्या करेंगे हम दुनिया ये सारी पिंचातों में पढ़कर आखरत के लिए जिए मेरे प्यारे समझो आखरत के जिए मद्दी चैनल के नाजरीन आप और मैं सब आखरत के लिए जिए दुनिया की ये खाने पीने की जो भी हमारी जरूरत है उसके लिए हम कमाएंगे कारोबार करेंगे जरा आमदनी लेंगे भीख तो नहीं मांगेंगे अल्लाह का शुक्र है मांगने को पसंद ही किया गया देने को पसंद किया गया है मगर आखरत के लिए काम करें आखरत के लिए जिए कि मरना एक दिन मरना है आखिर मौत है कर ले जो करना है आखिर मौत है अभी मत आई के आई मौत सांसें कब किसी की पूरी हो जाए कुछ नहीं पता कितना व्यापारी वजह जाएंगे अंदर नहीं हफ्ते वो हफ्ते में अकड़ी नमाज जनाजा जी खबर अच्छी भी नहीं थी ताजुन जी आ गया कल पाई अच्छी उन जो भी बदे बैंक अकाउंट ने बदे पैसा वैसा ने प्लाट विलाट ने बदे डाल रही हो धंधो पानी कबर में कैद भी हो यार अकड़ी घड़ियाल तक तो कबर में बोला पुत्र पोते खींची गिनो अना बापा घड़ियाल तो डीने विनो अकड़ी घड़ियाल भी नहीं होने कबर के अंदर ने ना जू नंडे भाई दुरुस्त भी नहीं माल जाया कर थोड़े तीनों के ना पे बापा के घड़ियाल वो पसंद नहीं था घड़ियाल बापा जैसा कबर में उतारी लियो कोई नहीं करे कपड़ा घड़ियालों गड्डियों चीजों पैसा लता बदे डाज रही बिना जाए कबर में अचना नेक अमल अमल अचना नेकी होनी कबर में कम अचनी गुना होना कबर में मरी बिन जाइयो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कबर जन्नत के बागों में से बाग है या जहन्नम के घरों में से घड़ा अरे पांक की पुते कबर बनाई हो
वेपारी बनाए सके तो आगे बता रहा मैं क्या बता वेपारी बनाए सके तो वेपारी जिनके अल्लाह पैसों दी नहीं है ना घरों की करी सके तो आजमाइश आए पैसे में करी सके तो ये मस्जिद बनाए सके तो ये मदरसा बनाए सके तो ये शादियों करा सके तो यतीम जी की हिफाजत करी सके तो हाफिज बनाए सके तो आलिम बनाए सके तो कूड़ो न तो करी सके यानी घनी इबादत एरी जो अमीर ने गरीब वो सेम करी सकन था मेरी गाल समझी रहे हो घनी इबादत एरी जो अमीर ने गरीब वो सेम करी सकन था बहुत सारी इबादत ऐसी है जो अमीर और गरीब दोनों सेम है मगर कुछ इबादत कुछ नेकियां ऐसी है जो अमीर कर सकता अपने पैसे के होने की वजह से और वो आखरत के लिए कर सकता है। आम गरीब आदमी मस्जिद नहीं बना सकता है, एक आध ईंट लगा देगा, एक आध मसाला बिछा देगा इंशाल्लाह, और अल्लाह अल्लाह की रहमत देके उसको भी अल्लाह ताला जन्नत में घर देता है। पूरी मस्जिद बनाने वाले को जरूरी नहीं है कि एक घर उसी को मिलता है, नहीं, जो इस तरह भी मस्जिद में अपना खिदमत करे अपने साथ हाथ मिलाता है हिस्सा, अल्लाह पाक उसके लिए भी जन्नत में घर दे देता है, उसको वो मालिक है। थोड़ी बार में वो बैठो तो अल्लाह पाक हम सबको नेकी करने की तौफीक अता फरमाए, परहेजगारी इख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए और अपने आप को नेक आमाल की तरफ लाने की अल्लाह पाक हमें तौफीक अता फरमाए। आमीन। बिजाही खातिम नबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सारा दुनियाए दिनेर बर्ता करते प्रचारो प्रसार कुरान हदीसेर आलोके शोनो बयान भाई आमार।